ما لكم لا ترجون لله وقارا وقال الله سبحانه وتعالى وكان الله عليما حليما وقال الله سبحانه وتعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة وقال الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله آمنت بالله صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اخلاص سے اپنی زندگی کا حصہ سمجھتے ہوئے برکت کے طور پر ادب کو سامنے رکھتے ہوئے محبت کے ساتھ اتنی محبت درود شریف کو دو کہ ڈاک سیدھی مدینہ شریف پہنچ جائے. اللہم صلی علی محمد وعلا آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلا آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم انک حمید مجید. محترم و مکرم بزرگو، عزیز و دوستو، ایمان والی باکردار باپردہ عزت دار ماؤں بہنوں بیٹیوں، آج کا یہ پروگرام 14 شعبان المعظم 15ویں شب شب برات کے حوالے سے، جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث مبارکہ میں آیا کہ آپ نے تاکید فرمائی کہ رات کی عبادت اور دن کا روزہ، ایک طبقے نے، امت کے ایک حصے نے اس رات کی عبادت اور دن کے روزے کو اتنا فرض قرار دے دیا کہ اسے کفر و اسلام کی جنگ بنا دیا، اسے فرائض کے اندر شامل کر دیا، اور ایک امت کے طبقے نے احادیث کا حوالہ دے کر اس کا بالکل ہی رد کر دیا کہ یہ رات ہے ہی نہیں. اہل و سنت والجماعت میں اللہ نے ذی وقار لوگ عطا فرمائے کہ جنہوں نے نہ تو اس رات کا رد کیا اور نہ اس رات کو فرائض کے اندر شامل کیا. نفلی عبادت ہے، سنت عمل ہے. اگر آپ اس رات کی عبادت کی مناسبت سے، جو ابھی آپ نے ایک مرتبہ درود شریف پڑھا، اللہ کو اگر یہی پسند آ گیا تو اللہ پوری رات کی عبادت کا ثواب عطا فرمائے گا، اور جاگتے رہے، ہنستے رہے، روتے رہے، بولتے رہے تو ہماری لاپرواہی ہماری پرواہی پر اثر انداز نہ کر جائے، اور ہماری ہنسی اور لاپرواہی ہماری نیکی پر غالب نہ آ جائے. آج ہمیں نیکی کا اثر اس لیے نہیں ہو رہا کہ نیکی کرنے میں ہم لاپرواہی اختیار کرتے ہیں، اور لاپرواہی اتنی اثر انداز ہوتی ہے کہ اس نیکی کی اہمیت ہی ختم ہو جاتی ہے، اور آئندہ اس نیک لاپرواہی کی وجہ سے آئندہ اس نیکی کے کرنے کو دل نہیں کرتا. یار ہر سال ہی تو جاگتا ہوں، آج نہ جاگوں تو کیا ہو جائے گا؟ اللہ معاف کر دے گا. میرے نبی اس امت کو اعتدال میں لے کے آئے کہ عمل کرنا ہے اور کرتے کرتے مرنا ہے، اسے چھوڑنا نہیں، اور اس کے ساتھ مستقل مزاجی. آپ دیکھ لینا رمضان المبارک کا مہینہ آ رہا ہے، لوگ ساری رات عبادت کریں گے، سحری کھا کے سو جائیں گے، اور حالانکہ جس نے عشاء کی نماز پڑھ لی اور سحری کھائی، فجر کی پڑھ لی، رات اس نے 2 نفل نہ پڑھے اور اس کی فجر کی نماز اس کو مل گئی، اسے ساری رات کی عبادت کا ثواب مل گیا.
ज़िक्र अज़कार कर रहे हैं, कब्रिस्तान जा रहे हैं फजर की नमाज। घर वालों को कह दिया मुझे रोज़े के वक़्त उठाना, ज़ोर गई असर गई। तो ऐसे रोज़े का ऐसे भूखे रहने का अल्लाह को कोई फ़ायदा नहीं। जो हमारे जो रोज़ा जो भूखा रहना हमें हमारे फ़राइज़ से दूर कर दे। अल्लाह अपने बंदों पे कितना करीम है, उसने कुरान करीम में अपनी दो सिफ़तों को, दो वस्फ़ों को बयान किया, अलीम और हलीम, अलीमन हलीमा, जानने वाला और हौसले वाला बुर्दबार। दो आदमी बैठे बात कर रहे हों, तीसरा आ गया और उसको भिनक मिल गई, ये मेरी कीमत बयान कर रहा है। कहता क्या कर रहे हो? कहा सब कुछ नहीं, ना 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 कर लो, मुझे तुम्हारा पता लग गया, ठीक है फिर आज तो बात थोड़ी मेरे रस्ते लैदा। कहीं से पता लग जाए कि रिश्तेदार बैठे थे, उन्होंने तेरे बारे में ऐसी बात कर दी, वहीं से फोन करेगा, ए गल्लां चंगियां कोई नहीं जेड़ी तुसी कर रहे हो ना, एदा नतीजा तुहानू चंगा नहीं मिलेगा, अज तो बाद मेरे बूहे ना चढ़े जाओ, ठा पा चल। ये इंसान की जल्दबाजी है, हिलमबाजी नहीं। अल्लाह कितना अलीम है और कितना हलीम है, उसे अपने बंदे की रग रग का और अंग अंग का पता है। उसे अपने बंदे की हर साजिश जो उससे दूर कर रही है, उसके खिलाफ हो रही है, अल्लाह को सारा पता है। लेकिन हलीमा रोटी भी दे रहा है, पानी भी दे रहा है, कपड़े भी दे रहा है, नींद भी दे रहा है। कोई ऐसा गुनाहगार हुआ जिसे कहा तू आज सोने नहीं देना, तू सो के दिखा, ले फिर मैं जानता हूँ ना तूने कल रात ये गुनाह किया था, फिर आज सो के दिखा, कल की कल पे गई तो आज मेरे बंदे को कल सो के दिखाया, आज रो के दिखा, आज के रोने पर कल का सोना तेरे रोने में तब्दील फरमा दूंगा। अलीमन हलीमा, बंदा जान ले, जानने के बाद जो उसके उस सहूलत दे रखी है सारी छीन लेता है। लेकिन वो ऐसा अलीम है, सब कुछ जानता है। जिंदगी कितनी गुजरी ये सवाल होंगे क़यामत के दिन, कम उम्रुक फीमा अफनाऊ, कम शबाबु का फीमा, हुसन दिया था कहाँ गया, जवानी दी थी कहाँ गई, उम्र दी थी कहाँ गई, माल दिया था कहाँ गया, इलम कहाँ गया, ये सारी बातें अल्लाह पूछेंगे। अभी अल्लाह ने इस पेपर को आउट तो कर दिया, लेकिन इस पेपर का इम्तहान अल्लाह ने लेना है क़यामत के। अभी अल्लाह सब बंद है। कब्र के तीन सवाल, मन रब्बू का, मा दीनू का, मन नबीयू का। ये जो लोग कहते हैं ना सरकार कब्र चावणगे, अल्लाह की कसम हरेक की कब्र में आएंगे, हरेक की कब्र, और हुजूर का चेहरा मुबारक दिखाया जाएगा। मन हाजर रजुल, जानते हैं कौन है जो तुम्हारे अंदर मबूस किए गए थे, इनको जानता है ना, हमें नबी के रंग ना अंग ना ढंग, ना जलाल ना जमाल, ना सूरत ना सीरत का पता ही कोई नहीं, हम क्या जाने। मैं जितना अपने नबी को जानता हूं, सिद्दीक की झोली में सर रख के लेटे हैं अबू बकर, ए अबू बकर रजी अल्लाह अनु, तू मेरे इतना करीब है जैसे कपड़ा जिस्म के साथ, लेकिन अबू बकर तू मेरा सब कुछ जानता है, लेकिन अबू बकर अल्लाह ने मुझे इतने पर्दों में रखा, तू मेरे साथ होगी मुझ में पहचान ना सका मैं। ये वही अबू बकर है कि हर नबी को अल्लाह ने 360 असवाफ अता फरमाए, हर नबी को अल्लाह ने सिफतें दी। सही नसी के अकबर आगे बढ़े, अल्लाह के नबी एक उसमें से मुझे भी अल्लाह से दिलवा दीजिए, एक उसमें से मुझे दिलवा दीजिए। हुजूर मुस्कुराए, फरमा अबू बकर तू एक मांग रहा है, जितनी मेरे अंदर थी वो सिफात सारी की सारी अल्लाह ने तेरे सीने में अता फरमा दिए। यानी इतने करीब होने के बावजूद नहीं जान सके। वकान अकाब अकौसैन औ अदना, वो जो कमान तीर जब खींचा जाता है और तुर्कश के अंदर जब तीर होता है, फिर कमान जब यूं जितना जोर लगाएंगे वो कमान, फरमाए उसकी कमान की दोनों नोके तो दूर हैं, मेरा हबीब इससे भी ज्यादा मेरे करीब है। हर चीज दरगुजर कर दूंगा कयामत के दिन, मेरे हबीब को जिसने नाराज किया
फिर मैं जानो वो जाने, उसको मैंने कोई नहीं छोड़ना। मैं जिंदगी इंसान अल्लाह के खजानों से थोड़ी सी लेके आया। पीर महल में, कॉलोनियों में, मकानों मकान के बनाने के लिए जगह है, कब्र बनाने के लिए जगह कोई नहीं मिल रही। अब ये हाल है कि कब्र बनाने की जगह कोई नहीं मिल रही, बाद वाले वक्तों में हमने कहाँ जाना है? हमें कोई जलाएगा या पानी में फेंकेगा? हमने भी तो कब्रिस्तान जाना है। लेकिन इस मिट्टी का बॉक्स, इस जमीन का इतना बड़ा है, सबको इसने अंदर लेना है। नबी अलैहिस्सलाम हज के मौका पर सहाबा इकराम से क्या फरमाए? आपने अपनी छड़ी मुबारक का और बाज़ जगह अपनी उंगली मुबारक का यूं करके इशारा किया। अल्लाह के नबी ये क्या फरमाए? मेरे सहाबा, ये अरफात की हदूद है, बाउंड्री। जवाल के वक्त जो इस बाउंड्री में यहां आ गया और उसने थोड़ी देर दो घड़ियां गुजार ली, हज का सबसे अहम रुकन उसे मिल गया, उसका हज हो गया। तो उस वक्त लोग कितने थे? 70,000 से लेकर 1,25,000 तक। उस वक्त लोग कितने थे? 70,000 से लेकर 1,25,000 तक, जिन्होंने पाक पैगंबर के साथ हज किया। नबी ने लकीर खींच दी, कोई वहां बाथरूम नहीं था, कोई वहां खेमे नहीं थे, कोई वहां बिल्डिंग नहीं थी, कोई वहां किचन नहीं था, कोई वहां रिहाइशगाही नहीं थी, ना वहां मस्जिद नमरा थी। उन्होंने एक निशान खींच, और इस वक्त तकरीबन रजिस्टर शुदा 50,00,000 और गैर रजिस्टर शुदा 1 करोड़ आदमी उस 70,000 वाली जगह पे खड़ा होता है। तो अल्लाह उस जमीन को इतना वसी कर देते हैं कि उस 70,000 वाली जगह पर करोड़ आदमी आ जाता है। ये अल्लाह की निशानियों में से निशानी है कि जब इस टुकड़े पर इतना मजमा खड़ा कर सकता हूं तो जमीन के ऊपर रहने वालों, तो मैं जमीन के नीचे भी ला सकता हूं। अल्लाह लेके आएंगे। मैं तुम्हें पहचान गया, अलीम जानने वाले को कहते हैं, अलीम मैं तुम्हें पहचान गया, क्या हो क्या साजिश कर रहे हो पहचान गया। लेकिन तुम मालकुम ला तरजूना लिल्लाहि वकारा, जिस तरह मेरी शान थी ना मेरे बंदो, जिस तरह मेरा वक़ार था, तुमने उस तरह मुझे नहीं पहचाना, मेरा मुझे तुमने हक कोई नहीं दिया। अल्लाह कह रहे हैं, ये गिला है अल्लाह का। मा लकुम ला तरजूना लिल्लाहि वकारा, मेरे वक़ार, मेरी शान, मेरी हैसियत के मुताबिक बंदे तूने मुझे पहचाना कोई नहीं। अगर मुझे पहचान लेता, मेरी शान को पहचान लेता, मेरे बंदे कभी ऐसा ना होता कि मेरे घर के पास से तो गुजर जाता, किसी के शहर में मेहमान बल्कि चले जाओ, वहां तुम्हारा रिश्तेदार है, बाप का रिश्तेदार है, माँ के खान का खान माँ के खानदान का रिश्तेदार है, दरवाजे पर जाओगे कई अरबुए थे कोलों टोर गए, लोग की गिला करन गए, अल्लाह अकबर, उसका एहसास है, उसके तशखुस और वक़ार का उस एहसास है, उसके दरवाजे पे जाके खड़े हो गए। अगर मालिक के कायनात के वक़ार का, उसकी इज्जत, उसके तशखुस का एहसास होता तो रब्बे काबा की कसम अजान सुन के कभी मकान में ना बैठता, अजान सुन के कभी दुकान में ना बैठता। लेकिन मेरे अजीजों, उसने जजा की जगह जमीन नहीं रखी, सजा की जगह उसने जमीन नहीं रखी। हाँ, थोड़ा बहुत मेरे अजीजों हिला देता है, पका देता है, इंसान को सबक सिखा देता है, मगर ना सब कुछ हलीम, सब कुछ बर्दाश्त कर रहा है और कह रहा है बंदे परेशान होने की जरूरत नहीं। उतना किसी को परेशान करते हैं जितनी परेशानी बर्दाश्त कर लेते हैं, है मेरे बंदे, उतना किसी को सताते हैं जितना खुद सताना बर्दाश्त कर लेते हैं। तो ना फरमानी जितनी मर्जी कर ले, तो जितना मर्जी सता ले बंदे, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, जितना मर्जी परेशान कर ले मुझे बंदे, कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन मेरे बंदे, ये तेरे सारे तौर तखम, ये सारी तेरी हुल्लड़बाजी, ये सारी तेरी बनावट, जब मैं कयामत के दिन आंख की घूरी से देखूंगा, मुझे मेरी किबरियाई की कसम है, सबका जनाजा निकल जाएगा।
सारी उम्मतें अपने अपने पैगंबर के पास जाएंगी, अपने अपने पैगंबरों के पास जाएंगी, हर पैगंबर माथे पे हाथ फेर के पसीना दिखाएगा, कहेगा चलो चलो आज अपना काम करो, हमारी जितनी जिम्मेदारी थी हम तुम्हारे पास आए थे, तुमने हमें पत्थर मारे, तुमने मेरे साथ क्या क्या किया, चलो हमने तुम्हें समझाया था, लेकिन आज हम तुम्हारे किसी काम के नहीं आएंगे। कुर्बान जाओ जनाब मदनी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के रब्बे काबा की कसम, उन लोगों को भी गले लगाने के लिए तैयार होंगे, उन लोगों को भी मेरे अजीज़ हौज़े कौसर पिलाने के लिए तैयार होंगे जिसने एक मरतबा भी मेरे नबी के तरीकों पर अमल न किया हो। फरिश्ते गिरेबान से पकड़ेंगे, बाहों से पकड़ के खींच खींच के हौज़े कौसर से दूर करेंगे और कहेंगे या रसूलल्लाह जरा गौर से देखिए तो सही, ये अकल में शक्ल में नकल में कहीं से गुलाम रसूल नजर आता है? कमली वाले जब मैदान मासर में ये गुलाम रसूल नजर नहीं आता तो दुनिया के अंदर इसने क्या गुलामी की होगी? रहमत वाले नबी फरमाएंगे बताओ इसने क्या किया? का दीन में ज्यादतियां करके मुस्कुराया करता था, हुल्लड़बाजियां करके दीन के अंदर इतराया करता था, नमाजों को छोड़े करता था, तेरे नबी तेरे तरीकों को तोड़ा करता था। रहमत वाले नबी फरमाएंगे अच्छा ये सही कह रहे हैं? जी जी सही कह रहे हैं। अल्लाह का पाक पैगंबर अपने दोनों हाथ अपने चेहरे पर रखेंगे और यूं करके मुंह फेर लेंगे और कहेंगे सुकल इसे मेरे से दफा कर दो, ये हौज़े कौसर पीने आया है, आज मोहम्मद में से चेहरा दिखाना भी गवारा नहीं करता हूं। जिन्होंने आज मेरे अजीजों नमाज का सजदा किया, ईमानदारी से बताओ उन्होंने मेरे अजीजों क्या नुकसान कर लिया? और जिन्होंने आज नमाज छोड़ दी उनका क्या फ़ायदा हो गया? मेरे अजीजों मैं बार बार आपसे अर्ज करता हूँ, जुमातुल मुबारक का दिन हो नमाज के औकात में निकाह की तकरीब ना रखा करो, अगर रखनी हो तो बारात को 4 बजे का टाइम दो, खबरदार जुमे के वक्त ना आना, मौली साहब का भी जुमा जाएगा वो भी हड़बड़ करता बैठा रहेगा, बारात आ गई तो मैं क्या करूँगा, वकील भी मेरे अजीजों जुमे की नमाज छोड़ेंगे, शादी के गवाह भी जुमे की नमाज छोड़ेंगे, बराती मेरे अजीजों लड़की की तरफ से दावत पर आने वाले भी मेरे अजीजों जुमे की नमाज छोड़ेंगे, सैयदुल अय्याम है, तमाम दिनों का सरदार है, इस दिन की नमाज मेरे अजीजों अल्लाह ने बड़ा ऊंचा मकाम अता फरमा दिया, इतना मजमा जब यह नमाज छोड़कर किसी की शादी में खुशी में शामिल होने के लिए जाएगा, अल्लाह की इज्जत की कसम है जो मेरे अजीजों उसकी खुशी में शामिल होने जाएगा इसके लिए भी वो खुशी वबाले जान बन जाएगी, जिसके लिए जा रहा है उसके लिए मुसीबत का सामान बन जाएगी। दरवाजे पे खड़े हैं मदनी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की धी के हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु, रहमत वाले नबी मस्जिद में तशरीफ ले जाने लगे, सरवरे कौनैन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के ने हजरत अली के चेहरे को देखा, आपकी आंखों से आंसू बहने लग गए, फरमाया अली क्या बात है? हजरत अली की हिचकी बंद गई, आपने न हाँ की न ना की, आपने फौरन हजरत अली को जो जोड़ा और फरमाया अली फातिमा कैसी है? हजरत अली ने अंदर की तरफ इशारा कर दिया, रहमत वाले नबी ने हुजरे का वाला टाकियों वाला फटा हुआ पर्दा हटाया, पुराना सा पर्दा हटाया, अंदर तशरीफ ले गए, अम्मा फातिमा अपने जिस्म को जोड़ के मुसल्ले पे लेटी हुई है, रहमत वाले नबी ने फरमाया अली मेरी फातिमा को क्या हुआ? अरस की कमली वाले आज 4 दिन गुजर गए, 5वां दिन गुजर रहा है, तेरी बेटी के मुंह में खजूर का दाना कोई नहीं गया। रहमत वाले नबी ने हजरत अली को नहीं कोसा, हजरत अली को कुछ नहीं कहा, सैयदा फातिमा का हाथ नहीं पकड़ा, यूं कहा अली जब तेरा काम धंधा लग जाएगा फिर मेरी बेटी को बुला ले ना, मैं अपने घर लेके जा रहा हूं। फरमाया आज मैंने दामाद को झिड़क दिया, आज मैंने दामाद की शान में कुछ कह दिया, कल कयामत तक बेटियों को उनकी रोटी उनके कपड़ों को बेस बना के बुनियाद बना के दामादों की इज्जत को उछाला करेंगे। आपने हज़रत अली से कुछ नहीं फरमाया। सैयदा फातिमतुज़्ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का सर उठाया और आपने अपनी गोद मुबारक में रखा और सर के बालों पर हाथ फेर कर रो के दिखाया। अम्मा कहती है नबी के आंसू मेरे पे गिरे, मुझे गिल्लापन महसूस हुआ, मैंने आंखें खोली, मुझे फरमाया बेटी जरा आंखें खोल, बता क्या बात हुआ? भला कोई रोटी पर भी हौसले हारा करता है? कोई कपड़े पे भी परेशान हुआ करता है? अल्लाह अकबर, तो रोटी पर हौसला हार गई मेरी बच्ची, तू कपड़े पे हौसला हार गई तो तुझे फातिमा मोहम्मद की धी कौन कहेगा? इतने में हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु सलाम करते गुजरे, आपने फरमाया अली ये बिलाल है? कजी कमली वाले बिलाल है। हजरत बिलाल अबशी अंदर गए, कहां जा रहे हैं? जोर की अजान का वक्त है, नमाज पढ़ने के अजान देने
के लिए जा रहे हैं। रहमत वाले नबी ने फरमाया, फातिमा जरा हौसला कर, सीने से लगा के प्यार किया, सर के बालों में हाथ फेर के माथा चूमा। फरमाया, फातिमा हिम्मत कर, रोटी अल्लाह इसमें भी कोई परेशान हुआ करता है, मिल गई तो खाली, ना मिली खुदा का शुक्र अदा किया। फिर अपनी तरफ इशारा किया, ऐ फातिमा तूने चार दिन की भूख ने हिला के रख दिया, तूने मेरे पेट की हालत देखी, तेरा बाप कितने दिन से भूखा है। अल्लाह अकबर, फातिमा चल मेरी बच्ची जरा खड़ी हो जा। उधर बिलाल की अजान की आवाज आए, मैं मस्जिद में खुदा का हुक्म पूरा करूंगा, तुम उस सल्ले पर मेरी बच्ची खुदा का हुक्म पूरा कर। आहिस्ता पढ़ ले, बैठ के पढ़ ले, खड़ी होके पढ़ ले, ऐ फातिमा भूख से तेरा इंतकाल हो गया, सब्र करके दिखा दूंगा, अगर मेरी बच्ची जोर की नमाज का सजदा तेरे से छूट गया, मुझे बता अपनी उम्मत को क़यामत के दिन मैं क्या मुंह दिखाऊंगा। घर के अंदर जाते हो, बेटे के गले, बेटे को गले से लगाते हो, भाई को गले से लगाते हो, बेटी को गले से लगाते हो। मेरी थी आज स्कूल गई सी कि नहीं गई सी, मेरी बच्ची अल्लाह अकबर दूध पीता सी कि नहीं पीता सी, रोटी खाती सी कि नहीं खाती सी, मेरे पुत्र हाँ खेडन गया सी कि नहीं गया सी, जिम गया था कि नहीं गया था। खुदा पाक की कसम किसी के मुँह से लफ्ज नहीं निकला, मेरे बच्चे आज नमाज पढ़ी थी कि नहीं पढ़ी थी। मेरी बेटी बता आज कितनी मरतबा तूने खुदा को रो के दिखाया, कितनी मरतबा तूने कुरान पाक को खोल के दिखाया। रब्बे काबा की कसम, जो रहमत को लाने वाली चीजें थी, असबाब थे, उनसे तो मुंह मोड़ के बैठ गए। कुरान घर में खुलता था, खुदा की रहमत आया करती थी, मुसल्ला पांच वक्त में घर के वेड़े में बिछा करता था, फरिश्ते खुदा की रहमत देकर जमीन पे आया करते थे, मुसल्ला अलमारियों में छुप गया, कुरान मेरे अजीजो बक्सों में संदूकों में जाके छुप गया। बताओ मेरे अजीजो, जो इस वक्त आपके मेरे हालात आसमान की तरफ जा रहे हैं, खुद ही फैसला करो, खुद ही जज बन जाओ, खुद ही मुंशी बन जाओ, बताओ ये हमारे आमाल खुदा की रहमत को लाने वाले हैं। मैंने तो उस दिल से खामोशी का इजहार कर लिया, वरना मेरे अजीज हो गली गली में जगह जगह दिल के अंदर चार चार पांच पांच प्रोग्रामों पर हर जगह में जाके मुजम्मत करता था। मेरी मर्जी मेरे जिस्म का नारा लगाने वाली बच्चियों, खुदा गैरत करो, खुदा के वास्ते खुदा का खौफ करो। लेकिन इस हफ्ते में, पिछले हफ्ते में जो दो वाकयात हुए, एक बच्ची के सीने में पाँच गोलियाँ मारी गई, और दो दिन के बाद कयूमाबाद के अंदर 24 कराची के अंदर 24 दिन की बच्ची के गले के ऊपर बाप ने छुरा फेर कर बच्ची का सर अलहदा कर दिया। रब्बे काबा की कसम, फिर ईमानदारी से बताओ, ये औरतें बाजार के अंदर जो अपना हक मांग रही हैं, ये गलत कर रही हैं कि सही कर रही हैं? एक बाप बच्ची को बर्दाश्त नहीं करता, कुनबे को ये बाप कैसे बर्दाश्त करेगा, चार बेटियों को कैसे बर्दाश्त करेगा, बाप के मर जाने के बाद चार यतीम बहनों को कैसे बर्दाश्त करेगा? और ईमानदारी से मैं यूं नहीं कहता, अपने गिरेबान में झांक के देखो, बेअदबी हो जाएगी। आप हमारे पांच वक्त के नमाजी हो, बस मैं आपसे कहता हूं, जरा आंखें बंद करके सोचो तो सही, हम अपने घर के अंदर बहनों और बेटियों के साथ क्या सुलूक कर रहे हैं। आज की रात शबे बरात की रात है, अल्लाह से रहमत लेने के लिए, खुदा से उसका फजल लेने के लिए आके बैठ गए। मेरे अजीज़ो, जब झोली को देखा, फरमाया इसमें ना मत डालूं, बता ये तेरी झोली कितनी जगह से दागदार है, माँ को सताया हुआ नजर आ रहा है, बहन को सताया हुआ नजर आ रहा है, भाई को रुलाया हुआ नजर आ रहा है, मामू खालू से नाराजगी नजर आ रही है, पुप्पियों को घर से धक्के दे के निकालना नजर आ रहा है, बेटियों को अल्लाह अकबर अजियत समझा नजर आ रहा है, हराम का कारोबार नजर आ रहा है, सूद का पैसा नजर आ रहा है, बेनमाजी नजर आ रहा है, बेहया नजर आ रहा है, बेकिरदार नजर आ रहा है, और तूने गुनाहों से इतनी झोली भर दी, बता मेरी रहमत तेरी झोली में कहां से आएगी। ये आंख इसे समझाओ, खुदा का इसको वास्ता दो, ये माल के खुट जाने पे रोई, कारोबार के बंद होने पे रोई, औलाद के मर जाने पे रोई, माँ बाप की जुदाई में रोई, और खुदा की कसम, खुदा ने किरामत ने मुंह मोड़ लिया, मुस्तफ़ा की मोहब्बत ने मुंह मोड़ लिया, इस आंख को पता नहीं क्या हो गया, इस आंख ने क्यों हड़ताल कर दी, इस आंख को अपनी ज़ात पे कभी रोना ही नहीं आया। मेरे वीरो, शीशे के आगे जाके खड़े हो जाना और देखना, जिस पर तुम 5-5 हजार की परफ्यूम लगाते हो, जो जोड़ा 4-4 हजार का पहनते हो, 2-2 हजार रुपया सिलाई दे के जोड़ा सिलवाते हो, अल्लाह अकबर मेरे अजीजों, 2-2 घंटे हजाम की दुकान पर बैठकर अपना फिसल अपने बाल कटवाते हो, मेरे अजीजों आपके मेरे पास क्या गारंटी है ये कयामत के दिन जहन्नम की आग से जलने से बच जाएगा।
क्या गारंटी है मेरे पास मेरे अजीज हो कि ये आपका मेरा जिस्म कब्र के अंदर महफूज रहेगा। अल्लाह अकबर। मेरे अजीज हो, ये कब्र के अंदर आपका मेरा जिस्म महफूज रहेगा। मैंने पहले भी अर्ज किया, खुदा की कसम, जब से अहलुल्ला की कब्रों पे होके आया, जब से सहाबा इकराम के मज़ारात पे होके आया, यकीन जानो सीना उस वक्त का मदीना बना हुआ है। इनकी कब्रों की मिट्टी देखकर सीना मदीना बन गया। उन लोगों का क्या आलम होगा जिन्होंने खुद अपनी आंखों से काली कमली वाले को देखा होगा। रब्बे काबा की कसम है, हज़रत बिलाल हमसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की कबर का वो मंजर इस वक्त सामने आ जाता है, जब सैयदना बिलाल हमसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की कबर को हम सीने से लगा के बैठे हुए थे। मैंने तो ऐन उस जगह सर रख दिया जब बिलाल हमसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का सीना मौजूद था। अल्लाह अकबर। ओए लोगो, रब्बे काबा की कसम, 100 नहीं 2000% जिस्म समेत कबर में बिलाल आराम फरमा रहा था और मेरे से पूछ रहा था, कहाँ से आयो, कौन हो, क्या नाम है। मैंने कहा दुनिया मुझे पीरे तरीकत कहती है, दुनिया मुझे रहबर शरीयत कहती है, दुनिया मुझे हजरत जी कहती है, दुनिया मुझे मौलवी जी कहती है, दुनिया मुझे कारी साहब हाफिज साहब कहती है, दुनिया मुझे खतीबुल असर कहती है, दुनिया मुझे खतीबुल बेबदल कहती है, दुनिया मुझे खिताबत की दुनिया का शहनशाह कहती है। रब्बे काबा की कसम, जब मैंने अपना तारुफ कराया मुझे महसूस हुआ बिलाल मुझे सुन के मेरे तारुफ को हंसने लग गया। मैंने कहा बिलाल यह तो मेरा तारुफ है, बता तेरा तारुफ क्या है। कहा दुनिया मुझे गुलाम रसूल कहती है, दुनिया मुझे बिलाल कहती है, दुनिया मुझे आज के रसूल कहती है, दुनिया मुझे मुअज्जिन रसूल कहती है, दुनिया मुझे काबे का मुअज्जिन कहती है, दुनिया मुझे मुअज्जिन का मुअज्जिन कहती है। मैंने कहा बिलाल तू भी आज के रसूल, मैं भी आज के रसूल। कहा अब्दुल हलाल बता तू आज के रसूल कैसे बना। मैंने कहा तरह तरह की मुरगन गिजाएं खाकर, अल्लाह अकबर, तरह तरह के कपड़े पहनकर मैं आज के रसूल बना। बिलाल अपना भी तारुफ करा, हजरत बिलाल ने हंस के दिखा दिया होगा और फरमाया होगा तो मुतंजल खा के आज के रसूल बना, मैं चमड़े उधड़वा के आज के रसूल बना। रब्बे काबा की कसम है, मैंने कहा बिलाल तेरे इश्क का वजन कब किया जाएगा और मेरे इश्क का वजन कब किया जाएगा। कहने लगा मैं दाने मासर में हुजूर के हौज़े कौसर पर दोनों चले जाएंगे और मैं भी कहूंगा मैं भी आज के रसूल हूं, तू भी कह दियो आज के रसूल हो। नजर जिसकी तरफ उठ जाएगी वो आज के रसूल हो जाएगा और जिसकी तरफ मुंह फेर लिया जाएगा वो गुस्ताखे रसूल बन जाएगा। रब्बे काबा की कसम, इस सख्त फैसले पर अब्दुल हन्नान के रोंगटे खड़े हो गए। मैंने कहा बिलाल अल्लाह की इज्जत की कसम है, दुनिया मुझे नंबर वन कहे लेकिन मैदान-ए-महशर में बिलाल तू नंबर ले जाएगा। आज माल वाला कह रहा है जी माल होवे तो कुछ करिए ना, पैसा कोल होवे तो फिर नमाज भी मजा आंदा है। चलो चलो हजरत अबू अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की दरवाजे की कुंडी बजाओ। अबू अबू अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ये अब्दुल हन्नान को दुनिया कहती है माल होवे तो नमाज मजा आंदा है। अल्लाह अकबर। अबू अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, तू तो मेजबान रसूल है, तू तो काली कमली वाले का मदीने में पहला मेजबान है। रब्बे काबा की कसम, जितना बड़ा मेहमान होता है उतना बड़ा एजाज दिया जाता है। या अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु झोली फैला के मेजबानी के लिए दुआ कर रहा है और कह रहा है कमली वाला या अल्लाह आज कमली वाला मेरे घर का मेहमान बन जाए। पता है अबू अय्यूब अंसारी के छत के कान्ने भी पूरे कोई नहीं, खजूरों के तिनके भी पूरे कोई नहीं, छाल पड़ी वो भी खुश्क हो गई, लकड़ियां खुश पड़ी हैं। अबू अय्यूब कहां बिठाएगा, कहां बिठाऊंगा। रब्बे काबा की कसम, फिर कहा अबू अय्यूब कहां बिठाएगा, सीने पर हाथ की हाथ का इशारा कर दिया, कहां बिठाऊंगा। अबू अय्यूब कच्चे मकान में बिठाएगा, फरमाया नहीं नहीं अपने जिस्म के सबसे कीमती हिस्से अपने दिल के अंदर बिठाऊंगा, क्योंकि अल्लाह की कसम अल्लाह जब कबूल करने पर आता है कच्चे फर्श नहीं देखा करता, अल्लाह मोमिन के दिलों को देखा करता है। घर आए बीवी कहने लगी अबू अय्यूब कजी क्या बात है, मचला मचला सा लग रहा है, क्या बात है तेरी दीवानगी अजीब अजीब से असर दिखा रही है। हुन्ना लिबासुल लकुम अंतुम लिबासुल लहुन, एक दूसरे के राजदान अल्लाह ने औरत ने औरत को और मर्द को अल्लाह ने एक दूसरे का राजदान बना दिया कि एक दूसरे के दुखों को शेयर करने वाली, एक दूसरे के दुखों पर मरहम रखने वाली, पर्दा रखने वाली। अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आए, बीवी का पल्लू पकड़ के बैठ गए, कहने लगे अबू अय्यूब खैर होए। अल्लाह अकबर। कलमा पढ़ा पढ़कर मक्के और मदीने के अंदर कुफार यहूद और नसारा की तकलीफें खा के ना रोया, बर्दाश्त
घास करके ना रोया, मारे खा के ना रोया, पेट पे पत्थर बांध के ना रोया, फाकों वाली जिंदगी में ना रोया। आज अब अय्यूब तेरी आंख में आंसू क्यों आ गया? कह लगा अल्लाह की बंदी तुझे पता है आज दो जहां का सरदार, रब्बे काबा की कसम सारे नबियों का सरदार आज मदीने में तशरीफ आवरी कर रहा है, आज उसका कदम मुबारक मदीने की धरती पर है। कह लगे अय्यूब रोने की बात है, इस पर हंस के दिखा। कह लगी हंसने की बात नहीं रोने की बात है, आज मैंने गली के अंदर जाके देखा, डेरे वालों ने डेरे खोल दिए, वेड़े वालों ने वेड़े खोल दिए, मकान वालों ने मकान के दरवाजे खोल दिए। मैंने कहा क्या कर रहे हो? कहा निगाह करम हो गई तो हमारे घर में भी पैर पड़ जाएगा, बेड़ा पार हो जाएगा। बीवी कहने लगी फिर क्या मतलब है, तू क्यों रोया? कह लगे जब मैंने अपने दरवाजे को देखा उसकी लकड़ियां भी पूरी कोई नहीं, कुंडा भी टूटा पड़ा है, कच्चा फर्श है, अदमुआ मेरे अजीजो, अल्लाह अकबर, खुरदरा फर्श है, ऊपर नीचे का फर्श है। अब अय्यूब अपने नसीबे पर रोने लग गया और कहने लगे या अल्लाह मैंने अपने लिए कभी मकान ना मांगा, काश मेरा मकान अच्छा होता तो सारे नबियों का सरदार मेरा मेहमान होता। अल्लाह की कसम एक पर्दे का निजाम, गैब का निजाम हरकत में आया। फरमाया फरिश्तों ये मेरे नबी का दीवाना है, ये अल्लाह अकबर अब मेरे नबी को अपने घर में मान बनाना चाहता है। जा जा के कह दे जिस हस्ती के सर पे मैंने खत्म नबूवत का ताज सजाया, वो हस्ती अल्लाह अकबर लोगों के मकानों को नेक नहीं देखा करती, वो तो लोगों के दिलों में खुदा की मोहब्बत देखा करती है। रब्बे काबा की कसम अगर वो हस्ती मकान को देखती तो हज़रत अली को फातिमा का रिश्ता ना मिलता। ओ लोगो, इंसान की जिंदगी का सबसे बड़ा फर्ज बेटी को बयाना होता है। किसी की बेटी अराई की, किसी की मलकों की, किसी की बटों की, किसी की जटों की, अपने से बड़ा या अपने हम पल्ला तलाश करता है। कहा मेरे नबी का मकाम, कहा अली का मकान, अल्लाहु अकबर, कहा मेरे नबी का मकान जिसके दरवाजे पर 24,000 मर्तबा जिब्राइल हाथ बांध के आके खड़ा हुआ, हुक्म करो हुक्म करो हुक्म करो, अल्लाहु अकबर, जिसके दरवाजे पर मेराज की रात लेने के लिए आए, का खबरदार दरवाजे की कुंडी ना बजाना, मेरा नबी मक्के की तकलीफें खा खा कर, लोगों के पत्थर खा खा कर मेरा नबी आराम कर रहा होगा, मैंने उसको रातों को रोना देखा, मैंने रातों को उसके दुखड़े सुने, मैंने उम्मत के लिए झोली फैला कर तड़पता देखा, खबरदार के कुल्डी ना डिक्का खटखटाना, मेरा नबी कहीं परेशान ना हो जाए। या अल्लाह फिर मैं क्या करूं? जिब्राइल जो तेरे 600 परों में सबसे पर आला है, जा मेरे मुहम्मद की पैरों की तलियों पर रगड़ने लग जा, ताकि दुनिया वालों को बता दूं फरिश्तों का सरदार होकर मुहम्मद के पैरों में बैठा हुआ है। तूने इश्के मुस्तफा को अपनी शादी के 4 दिन में बेच दिया, नौजवानों हमने इश्के रसूल को अपनी जवानी के 4 दिनों के अंदर बेच दिया, अंदाजा लगा तुझे जवानी अजीज है। रब्बे काबा की कसम खुदा को आमना का लाल अजीज है। जनाब अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह तआला नु बैठ गए, कितनी सियाणी बीवी थी अपने शौहर के दर्द को बांटने वाली। जाओ जो तुमने अपनी जिंदगी के इंतखाब करके जो फैसले किए हैं, भाई असलम साहब हाजी अब्दुल्लाह साहब चली गई वो कब्रों के अंदर जो अपने मर्द का एहसास किया करती थी, कहाँ गई वो औरतें जो अपने मर्द को अपने पल्लू से पैसे निकाल के दिया करती थी। कोई गल नहीं, तेरी दिहाड़ी को नहीं लगी, मैं कल दे बचा के रखे, लेकिन यहां तो दो रोटी पर तलाक लेने वाली बता, वो तेरी नस्ल को अब्दुल कादिर जिलानी बनाएगी। जिठानी के कमरे में ऐसी, दरानी के कमरे में ऐसी, मेरे घर में ऐसी कोई नहीं, अल्लाह अकबर, खरे तू किना माल किथे लेके जाना है, तो बच्चों का प्यो कोई नहीं, बच्चा नहीं तो अजाब इलाही है। जब औलाद के सामने बाप को जलील करेगी तो मुझे बता ये बच्चे बाप के सर में छत्तर नहीं मारेंगे? अल्लाह ने जब तेरा हाथ मर्द के हाथ के अंदर दिया तो सबसे पहले कहा था या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह हक़्क़ा तुक़ातिही, खबरदार डरियो डरियो डरियो, तुझे ऐसे बंडल के अंदर बांध दिया जब तू लाल जोड़े में बैठती है और निकाह वाले फॉर्म पे दस्तखत करती है तो आसमान के फरिश्ते तेरे देख के दर्श करने लग जाते हैं और तेरे इस निकाह के बंडल पर आसमान के मलाइका तुझे मुबारकबाद देते हैं।
बैठी मेरी बहनें पर्दे में, मोबाइल के जरिए पूरी दुनिया के अंदर बात जा रही है, मुझे औरतें बड़े प्यार से मुझे अपना भाई खतीब समझकर, एहसास करने वाला वकील समझ कर सुनती है, मुझे बताओ तो सही, बताओ तो सही, तुम्हारी हैसियत तो थी अब्दुल कादिर जिलानी बनाने की, तुम्हारा शाल तो था राबिया बसरिया माजा अदविया शबाना बनाने की, तुम्हारी शाल तो थी, इतने मुकदरों वाली लोग औरतें थी, खुदा की कसम तुम्हारी गोद में नूरुद्दीन जंगी रहमतुल्लाह अलैह, तुम्हारी गोद के अंदर चार दुनिया के अंदर पूरी दुनिया के अंदर शैल शाही ठाठ बाठ शोक परानी करने वाले गुजरे, उनके अंदर से सुल्तान महमूद गजनवी रहमतुल्लाह अलैह गुजरा, जो 1000 साल के बाद रब्बे काबा की कसम जिसकी कब्र को खोल के देखा गया, कफन भी पूरा नजर आया, जिस्म भी पूरा नजर आया, वो कोई आलिम नहीं था, वो शेखुल हदीस नहीं था, दुनिया पर हुक्मरानी चार बर रियाजमों पर बादशाह करने वाला रब्बे काबा की कसम है, जरूरी नहीं मौलवी मुसल्ले पे खुदा को राजी करेगा, लोग ताज और तख्त पहन कर भी खुदा को राजी करके चले गए। मेरे प्यारों, मैं तुम्हें अपना प्यारा कहूं, मेरे मां जायो, क्या आपको अपने आप पर तरस नहीं आता, अपने बच्चों की कटिंग देखकर, अपने बच्चों का लिबास देखकर, अपने बच्चों की बेहूदगी देखकर, अपने बच्चों के हाथ में रातों को 4-4 बजे मोबाइल देखकर, अपनी बच्ची का गला खुला देखकर, अपनी बच्ची के सर पर मेरे अजीजों अपनी बच्ची के सर से दुपट्टा उतरा देखकर, ईमानदारी से बताओ तुम्हें रोना क्यों नहीं आता, कब रोगे, अल्लाह की कसम लोग माल के नहाने पर रोते हैं, या तो इज्जत लुट गई। एक साल के बाद आज सारे आके बैठ गए, एक साल के बाद आज सारे आके बैठ गए, उसका पूछने का हक नहीं, पिछले साल जो झोलियां भर भर के लेके गए थे मैं देने से इनकार तो नहीं करता, बताओ पिछले का तुमने क्या किया, बाप चाचे को कहते हैं, मामे को कहते हैं, इनू समझा, जिगरी यार को कहता हूं मैं पैसे देने तो मना नहीं करता, मैं कड़ा खाना है, मैं कमरे थोड़ी लेके जाना है, सारा ऐद है, पिछले साल जो 5 लाख दिए थे वो दाते 10 दे की किया, अल्लाह भी फरमाता है मेरा हबीब तो झोलियां फैला फैला के मांग रहे, मेरे कौन सा, मेरी औलाद है ना, मेरा बेटा ना बेटी, ना मेरी माँ ना मेरा भाई ना मेरी बहन, कुल अल्लाह, मेरे खजाने क्या करने, मेरे पैसा क्या करना, इससे पूछ तो सही जो पिछले साल दिया था तेरे उसका क्या किया। किसी मदरसे में दिया हो, किसी कुरान के हाफिज के लिए दिया हो, दिल की तरक्की के लिए दिया हो, किसी बेवा की चादर के लिए दिया हो, किसी यतीम का सारा बदले के लिए, कहा गया जो पिछले साल दिया था, और क्या क्या मैं इतना मजबूर हूं, मैं तुझे आगे दे रहा हूं, तेरे से पिछले का हिसाब नहीं ले सकता। मुझे कबीर वाले के मौला रिशाद साहब मेरी बात पकड़ ली और कह रहे मौली साहब अपनी जान पे तर्स का रोता क्यों है, ना रोया कर, मैंने कहा मौला जरा बैठ के सुनो, मैं अल्लाह आजरा पे बात करूं, खुदा की कसम मैंने कबीर वाले सिराजुल उलूम में मौला रिशाद साहब शेखुल हदीस को बिठाकर 1.25 घंटा तकरीर की, रो रो के उसने रुमाल गीला कर लिया, अगले दिन दिल की तकलीफ में मुल्तान पहुंच गया, फूल करके कहने लगा अब्दुल अल्लाह एक एक बात हक कह के गया, रब्बे काबा की कसम तेरी बात दिमाग पर नहीं लगती, सीधी दिल पर लगती है। मुझे मेराज भी आती है, मुझे शबे बरात के फजाइल भी आते हैं, मेरे अजीजों में किल को शबे बरात के फजाइल सुनाऊ, जो यहां से दुआ करके सिगरेट निकाल लेंगे, सिगरेट खत्म होने तक घर जाएंगे और करवट बदल के सो जाएंगे, मुझे शबे बरात सुनाने का क्या फायदा, मैं क्या सुनाऊ कि किल किल लोगों की बख्शिश नहीं होती, क्या मेरे सुनाने से लोग मान जाएंगे, फरमाया वाल दहल करना फरमान हो बख्शिश कोई नहीं, दिल के अंदर किसी की नफरत रखता हो पर मैं आज की रात मैं जानियों को माफ करूंगा, लेकिन किसी का कीना रखने वाले को मैं माफ कोई नहीं करूंगा, बताओ कौन कौन किसको माफ करके जाएगा। वो अर्शे बोलो, वो सिदरतुल मुल्तहा बोलो, वो कुर्सी, वो 7 आसमान से नीचे जमीन पर रहमत उतर गई, वो दरवाजे पे खड़ी है, अल्लाह कहते अंदर क्यों नहीं जाती, कया अल्लाह भाई का बुग्ज, बीवी का बुग्ज, सास का बुग्ज, बीवी से नफरत, ससुर से नफरत, भाई से नफरत, पड़ोसी ने सलाम, अल्लाह खाने दर खाने नफरत से बने पड़े, बता मैं कहां जाऊं, अल्लाह फरमाते लौट के आ जा।
दस्तरखान पे जठानी बैठी दरानी की दुश्मन है, भाई बैठा भाई का दुश्मन है। खुदा की कसम पाक दस्तरखान पर पाक रोटी का टुकड़ा हाथ में पकड़ के बैठा है और दिल के अंदर ख्याल करे ए खाने पे गई अल्लाह अकबर, ये मेरा बच्चा था दुश्मन है तुझे किस बेवकूफ ने कह दिया कि खून खून का दुश्मन हुआ करता है। स्कूल के अंदर तू मकान लाया, स्कूल के अंदर जायदाद लाया, स्कूल के अंदर तू पैसा लेके आया, ये खून गलत वायरस पैदा करने लग गया। लिबार्टरी के अंदर स्कूल का टच कराया, स्कूल के अंदर वायरस आ गया माल का, वायरस आ गया पैसे का, वायरस आ गया हुब्बे जा का। स्कूल ने अपनी असलियत को छोड़ दिया, भाई का एहसास, बहनों का एहसास, माँ बाप का एहसास करना छोड़ दिया। यही तो वजह, और पूरे साल का तखमीना लगाओ कितनी माओ को औलाद के हाथों जूते पड़े। उलमा इकराम फरमाते हैं बेटी को सांस नहीं आ रही, सैयदा फातिमा तुज़्ज़हरा ना की नथों को उंगली लगा के देख रहे, काली सांसें बाकी है मेरी फातिमा, जब तक तेरे जिस्म में सांस रहे खुदा के आगे झुकना ना छोड़ना। मगरिब की नमाज की नियत बांधी हुई, कमरे में से हुजरे में से हजरत हसन हुसैन री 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 की आवाज आई, पाक पैगंबर ने पहली रकात में सूरह फलक, दूसरी में सलाम फेरा, दूसरी में नास पड़ी सलाम फेरा, ऐसी तेजी से दौड़े जैसे कोई मदीने पर हमला करने की खबर आ गई हो। नंगे पांव सैयदा फातिमा के हुजरे का पर्दा हटाया, दोनों को अपनी बगल में लिया और दोनों के सर पर अपना सर रख के रोने लग गए। फातिमा क्या हुआ, कब चार दिनों के रोटी नहीं खाई, मेरा सीना खुश्क हो गया, मैं इनको दूध कहां से पिलाऊं, अल्लाह अकबर। दोनों को सीने से लगाया, फातिमा को सीने के बीच में लेके यूं अल्लाह, बस ये करके लफ्ज मेरे अजीजों निकले होंगे, रब्बे काबा की कसम। जिब्रील जमील पर उतर गए, कह लगे अर्श वाले के प्यारे बाबू थूक के दिखा। फरमाया क्या होगा, फरमाया जा थूकेगा अल्लाह पूरी जमील को सोने की बना देगा। अपने आंसुओं को साफ किया, बच्चों हसन हुसैन को प्यार किया, फातिमा को तसल्ली दी कि फातिमा थूक के दिखाऊंगा जमीन सोने की बन जाएगी। ऐ फातिमा तेरा गुजारा हो जाएगा, बता गरीब क्या करेगा। बहुत दूर मेरे अजीज हम चले गए, बहुत दूर चले गए, क्या बचा हमारे पास, है कुछ बचा हमारे पास। हम तो काले रंग के उबाए पहन के, हाजी अब्दुल हक साहब काले रंग के उबाए पहन के, हम तो मिंबरों पे कहते थे मशरिक में औरत की इज्जत है, मगरिब में तो टिश्यू पेपर की तरह इस्तेमाल किया जाता है, यहां कौन सा तूने सोने के ताज पहना दिए। भाई मैंने तो नहीं कहा, तुमने मोबाइलों में आके दिखाया, एक बाप बेटी का सौदा करता पकड़ा गया, भांजिया यतीम हो गई, मामू घर लेके आया, अल्लाह अकबर। पिछली रात मामू ने बैल को बेच दिया, अगली रात मामू ने भांजी को बेच दिया, तुम्हारे मुल्क के अंदर है। और लोगों जिन पर तुम थू थू करते हो और तुम अपना किरदार दिखा रहे हो, उनका भी तो देखो, तुम थू थू वो तुम्हें वो यूं मट्टी से चुल्लू में लेके मट्टी डालते हो गए, वो कसियों में लेके मट्टी फेंक रहे। हातम ताई की बेटी यूं करके मस्जिद नबवी में दाखिल हुई, सर उसका नंगा, आपने यूं साहबा को देखा, अल्लाह साहबा नजर असर को पहचान गई, नजरें नीची कर ली। फरमाया नीची क्यों की, बद आंखें क्यों नहीं की, सारे साहबा ने आंखें बंद कर ली। रहमत वाला नबी, माओ से ज्यादा बाप से ज्यादा प्यार करने वाला, यूं करके नजर उठाई, नजर झुकाई, यूं करके अपनी कमली मुबारक उतार के बिलाल की तरफ फेंकी, ए बिलाल जी जी आमना के लाल, जल्दी कर उसके सर को ढांक दे, अल्लाह अकबर, जल्दी कर उसके सर को ढांक दे। अज बिलाल चादर लेके वापिस आ गए, कान में कहने लगे हातम ताई की बेटी है। आपने फरमाया बिलाल मैं भी हातम को नहीं देख रहा, मैं तो बेटी को देख रहा हूं। ए बिलाल मोहम्मद के कुर्बे की गैरत गवारा नहीं करती, मेरी मजलिस में कोई नंगे सर आए और नंगे सर वापिस चली जाए, अल्लाह अकबर। ओ लोगो तेरा मेरा नबी तो काफरों के सर कच के चला गया, और यहां तो मेहंदी वाली रात मुसलमान मुसलमान के कपड़े उतार देता है। इस बात से मुतासिर हुआ, इस बात से मुतासिर हुआ अदी बिन हातिम, अल्लाह अदी बिन हातिम इस बात से मुतासिर हुआ, मेरी बहन के सर पे दुपट्टा दे दिया, हुजूर की खिदमत में आया, दरवाजे पे खड़ा हो गया,
और आके लगा वाह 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 वाह, हम तो तुझे ईसाई को यहूदियों का दुश्मन समझते थे, तो अपने तो अपने गैरों को भी सीने से लगाता है। वही खड़ों के कहने लगा मोहम्मद मैं तेरा कलमा पढ़ता हूँ। अल्लाह इतना खुश हुए जब वो मजलिस को चीरते हुए आए, रहमत वाले नबी ने अपनी कमली मुबारक उतारी, अदी बिन हातिम की तरफ यूं करके उछाली, उन्होंने यूं पकड़ी, यूं करके उछाली, यूं पकड़ी। आपने फरमाया इसे पकड़ना बल्कि नीचे बिछा उसके ऊपर बैठ जा। अदी बिन हातिम ने यूं करके नबी की कमली मुबारक उठा के सर पे रखी और सहाबा के मजमे में कहने लगा मोहम्मद ये पैरों में रखने के काबिल नहीं है तो सर पे रखने के काबिल है। पहला दिल जो आके कलमा पढ़ रहा है वो नबी की पगड़ी सर पर रखता है, नबी की चादर, और या तो हर घर घर के अंदर नबी की खत्मे नबूत की चादर को उतार के रख दिया। वादा करो तुम्हें अल्लाह का वास्ता, तुम्हें अल्लाह का वास्ता, तुम्हें अल्लाह का वास्ता। कोई खत्मे नबूत वाला है चंदा मांगने के लिए आता है, तुम कहते हुजूर की खत्मे नबूत का मसला है, 5,000 रुपया तो देते हो, हुजूर के दुश्मन को घर लेके आते हो, बायकॉट कर दो। रमजान मुबारक का महीना है, जितनी शजाल की प्रोडक्ट है, केचप है, जाम है, शजाल की बोतल है, शजाल का जूस है, मैं अफ्तारी के दस्तरखान पे लाऊंगा। पता है ये शजाल कंपनी का जितना जूस बिकता है, जितना केचप, जितना जैम बिकता है, इसके नफे का 40% पैसा, अल्लाह अकबर, इसमें 40% पैसा कादियानियों ने जो कुरान पाक का तर्जमा किया 40 जुबानों में मेरे अजीजों, वह छपकर पूरी दुनिया के अंदर जाता है। ये तेरे 10 रुपए खुदा की कसम पूरी दुनिया को गुमराह करने का सबब बन रहे हैं। और जाओ नूर मोहम्मद अजहरवी से पूछो, खत्मे नबूवत के अमीर से पूछो, सरगो देखे, कह लगे मौलाना अल्लाह अकबर, जिस दुकान पर शजाल की प्रोडक्ट हो मैं थूकता भी नहीं, मैं अल्लाह अकबर, मैं आज के रसूल हूँ, मैं दुकान से नीचे उतर के आ जाता हूँ, मौलाना मैं कदम कदम पे खत्मे नबूवत की चौकीदारी कर रहा हूँ, मेरे बच्चे के सर में गढ़ निकल गया, मांस के अंदर फोड़ा निकल गया मेरे बच्चे के सर के अंदर, डॉक्टरों ने जवाब दे दिया। अल्लाह कह लगे जवान बेटा है, अल्लाह अकबर, नया नया उम्र उभरता हुआ बेटा है, कहने लगे ला इलाज है, सुबह टच करो फिर फैसला करेंगे बचेगा या मरेगा। कब अल्लाह रात का वक्त था, मैं मेरी बीवी झोली फैला के बैठ गए, मैंने कहा या अल्लाह तुझे खत्मे नबूवत की पगड़ी का सदका, हम तेरे नबी के गुलाम हैं, तेरे नबी के मिरासी हैं, जगह जगह जाके खत्मे नबूवत की नौकरी करते, इलाही ले ले तेरी मर्जी, दे देगा तो हमारा मान बढ़ जाएगा। कब मौलाना अल्लाह अकबर, मेरी बीवी रोती रोती सो गई, ख्वाब में सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई, सरकार मेरे बच्चे के सर पे हाथ रख दिया, पर मैं तू मेरे घर की चौकीदारी करता है, खुदा तेरे घर की चौकीदारी करेगा। कह लगे सुबह उठे हम अपने बच्चे को लाहौर लेके गए, डॉक्टर कहने लगे क्या करने आए, कि बच्चे के दिमाग में फोड़ा है, डॉक्टर कहने लगा मैंने तसल्ली कर ली इसके दिमाग में फोड़ा ही कोई नहीं। खुदा की कसम आज उनके हो के तो देखो वे बेवफाई नहीं करते, मेरा नबी बेवफा कोई नहीं, अल्लाह की कसम, अगर सिद्दीक ने घर का सब कुछ लुटा दिया तो मेरा नबी ने भी हाथ पकड़ के जन्नत में ले जाने का वादा कर लिया। अब अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह तआला नु बैठे रो रहे, कितनी मुकद रोवा ली वो माई थी जो अपने आसमी के आंसू को अपनी झोली में ले बैठी और कहने लगी उठ खड़ा हो क्यों, पानी का बाल्टा मस्कीजा पानी का हाथ में पकड़ा, एक हाथ में झाड़ू पकड़ी और दोनों चीजें आगे लेके बढ़ी, कह लगी जाओ बाहर से पानी भर के ला मैं घर में झाड़ू देती हूँ। कहा क्या करेगा जब भर के लेके आ, अब यूं कहते मैं पानी भर के लेके आया, मेरी बीवी ने अंदर से जू झाड़ू धोना शुरू की, बाहर दरवाजे पे झाड़ू देती आ गई, अल्लाह अकबर, लोग कहने लगे तेरे भी मान बध गए, लोग कहने लगे तू क्यों झाड़ू दे दी तेरे घर भी नबी आएगा, क्या मेरी बीवी ने हाँ ना की ना की बस रो के खुदा को दिखाती रही, जब घर के अंदर हमने झाड़ू दे दी मैंने सारे घर में छिड़काव कर दिया, झाड़ू पानी का मस्कीजा मेरे कोने में रख दिया, मेरी बीवी अल्लाह अकबर मेरा हाथ पकड़ के मुझे इस बेड़े में लाई, कबू उमल सारी मैं दुआ करूं कि बस मेरी दुआ पर आमीन आमीन कहते रहना। अब यूसुफ सारी की बीवी ने झोली पिलाई, कर्ज वाले रब्बा तूने तो खुद कुरान में कहा यौम ला युल्फा मालू वला बनूना इल्ला मन अतल्लाह बिकल्बिल सलीम, तू माल को नहीं देखता, तू पैसे को नहीं देखता, तू औलाद को नहीं देखता,
तू दिल को देखता है। मौला फिर दिल देख रहे, दिल में कौन बस रहा है। अब युवल सारी कहती है मेरी बीवी का होका निकला, कूक निकली मेरे मुंह से, आप ही निकल गया। कहा इलाही बड़े बड़े नंबरदारों ने वेड़े खोल लिए, या अल्लाह आज कबली वाले के कदम हारे घर में रखवा दे, हमारा माल बढ़ जाएगा, कयामत की सुबह तक ये मेजबान रसूल बढ़ जाएगा, या अल्लाह तेरी रहमत के में कभी नहीं आएगी। कहा उधर इंट्री हुई रहमत वाले नबी की, पता लगा हुजूर की सवारी ऊपर से घूमती हुई अबू यूसुफ की, अबू युवल सारी की गली के अंदर आ गई। अबू युवल सारी के मुँह पे आवाज लगी, बाबा अंदर क्यों बैठे? महाराजा सरकार सोने लजपाल आ गए। अबू युवल सारी कहते मैं लौड़ा, मेरी बीवी भी मेरे पीछे आके खड़ी हो गई, मैंने देखा खुदा के पैगंबर की उठनी इस तरह रही हो जैसे अल्लाह ने उसकी निगाहों में अबू युवल सारी का बेड़ा रचा दिया। यूं देखती है, लोग कहते हैं मरहबा, उठनी मुँह में उठती है, यूं देखती है अल्लाह अकबर। अबू युवल सारी कहते जब मेरे कच्चे बेड़े मकान ने गोल आई, मेरे अर्श वाले को मुझे नहीं पता, मैंने उछल शुरू कर दिया, मेरे कमाल का अगर अबू युवल सारी के बकार से उठनी गुजर गई तो मेरी किस्मत रुड़ जाएगी। अल्लाह अकबर। रवायात के अंदर लिखा है उठनी आई, रहमत वाले नबी सवार है, अबू युवल सारी रजी अल्लाह तआला अनु के घर के अंदर दरवाजे के अंदर से अबू युवल सारी की घर के अंदर उठनी ने यूं करके मुंह डाला, पूरा वेड़ा देखा और दरवाजे के पास होकर उसने अपने पैरों को जोड़ के बैठना शुरू कर दिया। अबू युवल सारी कहते मुझे उस वक़्त पता लगा जब सारे कोई मेरा माथा चूमने लगा और कहने लगा वाह अबू युवल सारी अल्लाह अकबर तू बेज़बान बन गया, दो जहाल का दूल्हा तेरे घर मेहमान बन गया। माल वालों तुम भी जिनके पास माल कोई नहीं वो भी, औलाद वालों तुम भी जिनके पास औलाद कोई नहीं, आज रब दो हंजू कट के बखा दो, आज अल्लाह को थोड़ा सा रो के दिखा दो अपने रब को झोली फैलाकर, को जिया कमलिया है ते तेरे सोने दादा लेने वाले। अल्लाह जिस रिया किरदार आ बद किरदार आ बुरे हाल आ है तो तेरे नबी का कलमा पढ़ने वाले। अल्लाह इस जुबान ने तेरे नबी का एक मरतबा नहीं 10 मरतबा कलमा पढ़ा, अल्लाह इस कलमे की लाज रख ले। आज उठने से पहले पहले अल्लाह झोलियां भर दे, आज उठने से पहले पहले या अल्लाह ना उम्मीदों को उम्मीदों में बदल दे, आज उठने से पहले पहले मौला मैं बच्चियां लेके बैठा, या अल्लाह किसी की 4 है किसी की 1 है किसी की 3 है, या अल्लाह मेरे बच्चे 2 है या अल्लाह 1 है। अल्लाह मेरे अपने जिस्म का अंग अंग निकाल कर, मेरे रगों का खून निकाल निकाल कर अपनी औलाद को जवान किया। अल्लाह 76 रबवावी खिदमत करवावी, आज खुदा को रोके दिखा दो। या अल्लाह तेरे नबी को खुदा ने खुदा तुझे 4 दी, ज़ैनब दी, रुकैया दी, उम्मे कुलसूम दी, फातिमा दी, वाह वाह, किसी को अबुल आस मिला, किसी को उस्मान मिला, किसी को अली मिला। मौला मैं तेरे से अली नहीं मांगता, अली भी 1 है उस्मान भी 1 है, या अल्लाह अली का गुलाम तो दे दे। परवरदिगार आलम आज मेरी बच्ची की डोली उठाने वाला कोई अली का गुलाम आ जाए, उस्मान गनी का गुलाम आ जाए। ओ लोगो खुदा है पाक की कसम, घर ना होवे गुजारा हो जाता है, बेटी के दुखों में गुजारा कोई नहीं होता। आज खुदा से बेटी के नसीबे जगा लो, आज बच्चों का मुस्तकबिल अल्लाह से कबूल करवा लो। आज मेरे अजीजों अल्लाह अकबर अपने पूरे कुनबे वाले के लिए रो के दिखा दो। अल्लाह से जन्नत, अल्लाह से जन्नत की तलब, परवरदिगार आलम से वो जन्नत मांगो जहाँ खुदा का भी पड़ोस मिल जाए, खुदा के हबीब मुस्तफ़ा का भी पड़ोस मिल जाए। 5 शख्स ऐसे अल्लाह पाक जिन्हें आज भी अपने बेड़े पे वड़ने नहीं देता, आज दरवाजे की चौखट पार करने नहीं देता। पहला मुशरिक इन्नल्लाह ला यग़फिरु अन युशरका बिही व यग़फिरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा, पहाड़ों जितने गुनाह माफ कर दूंगा, मेरे मेरी जात में इतना भी शरीक कोई ना किया, मैं तेरा रोने की तरफ तेरे देखूंगा कोई नहीं। शराब का आदी बार बार पीता है, बार बार छोड़ता है, वरमा उसकी बख्शिश कोई नहीं, कीना परवर की बख्शिश कोई नहीं, बखील की परवरिश कोई नहीं। अल्लाह माँ बाप के मुंह पर जूतियां मारने वाला, माँ बाप से नफरत का इजहार करने वाला, और मैं जा के थे और जा शबरात की शबे बरात की रात भी मेरे दर पर ना आना, मैं तुझे माफ कोई नहीं करूंगा। आज मेरे अजीजों यही बैठे बैठे अल्लाह से माफी मांग लो। अल्लाह वो गुनाह जो मैंने किए मुझे याद है वो भी माफ फरमा दे, जो गुनाह मैंने नहीं किए मुझे याद ही कोई नहीं अल्लाह वो भी माफ फरमा दे। और अल्लाह रमज़ान मुबारक आ रहा है, अल्लाह मुझे भी रमज़ान मुबारक जैसा, अल्लाह मुझे इसकी हैसियत जैसा बना दे ताकि तेरे रमज़ान मुबारक, तेरे रोज़ों का, तेरी तरावियों का अल्लाह वज गज के मैं इस्तकबाल करूँ। शुगर वालों आज आप भी मांग लो, ब्लड प्रेशर वालों आप भी मांग लो, ब्लड प्रेशर वाले हेपाटाइटिस वाले आप भी मांग लो, गुर्दों के आर्जे वाले आप भी मांग लो,
बोलो, दिल के वाल जिल के बदाम, अल्लाह इस साल के बाद मेहमान आता है, अल्लाह इसकी कदरदानी दे दे, रमजान के रोजे पूरे रखो, सहरी इफ्तारी के दस्तरखान पे अल्लाह से मुलाकात करो, और पूरे दिल दौराने रोजा अल्लाह की रहमत वाले साए में रहो। और मेरे अजीज व तरावी, रमजान आ रहा है, रमजान कुरान से, कुरान रमजान से, अल्लाह की कसम कोई पता नहीं आखिरी दफा रमजान हो, ये तो बड़े मुकद्दर वाले लोग हो, अल्लाह ने फिर दोबारा रमजान का महीना दे दिया, खुदा करे खुदा पूरी तरावी में कुरान सुनने की सुनाने की तौफीक अता फरमाए। आज बैठे हो वो देने के लिए पहले आसमान पर आ गया, मांग क्या मांगता है, आज झोली पिला के मांग ले, अल्लाह बच्चा मेरा हाफिज़े कुरान बना दे, बच्चा मेरा आलिम बना दे, बच्चा उम्मत का निगबान बना दे, या अल्लाह अगले साल वो वक्त आए मेरा नन्ना मुजाहिद आगे खड़ा हो और पीछे मैं हाथ बांध के खड़ा हूँ, अल्लाह अकबर, मेरा पुत्र तरावी पढ़ा और मैं पीछे कुरान सुनूँ, मेरी आँख में आंसू आए, सलाम फेरूँ, अल्लाह तो फरमाए रोता क्यों है, जा जा, सुनाने वाले को भी माफ़ कर दिया, सुनने वाले को भी माफ़ फरमा दिया, ये अल्लाह से मांग लो, अपनी बेटियों का नसीब मांग लो, इतनी देर बैठो इतना ही काफ़ी है, आराम भी कर लेना, थोड़ा सा जाग भी लेना, अल्लाह अकबर, मेरे नबी ने फरमाया जाग भी लेना, थोड़ा सा जाग लेना, वुज़ू करके अल्लाह को मुंह धो के दिखा देना, अल्लाह के आगे मुसल्ले पे बैठ के थोड़ा सा रो के दिखा देना, अगर हिम्मत है इंसान के अंदर, बीमारी कोई नहीं, आसानी से अगर रोज़ा रख सकता है तो रोज़ा भी रख लेना, नफली रोज़ों के बराबर सवाब मिलेगा, फ़र्ज़ नहीं अपने पर मुसल्लत ना करे, आसानी से रख सकता है, लेकिन नबी ने रखने की ताकीद फरमाई, रहमत वाले नबी ने जागने की ताकीद फरमाई, सलात तस्बीह का एहतमाम कर लो, जिक्र अज़कार का एहतमाम कर लो, कुरान करीम की तिलावत का, बस जो भी इबादत हो उस इबादत के बाद खुदा के आगे हाथ जोड़ के यूँ कह दो, या अल्लाह मेरी तौबा, कह दो या अल्लाह मेरी तौबा, दो या अल्लाह मेरी तौबा, कह दो या अल्लाह मेरी तौबा, सच्चे सोने नबी की सूरत को भी अपनाएंगे, सीरत को भी अपनाएंगे, कुरान वाली ज़िंदगी को कच्चे पक्के मकान में, रोज़गार हो या बेरोज़गार हो, हर हाल में कबूल करेंगे, फिर कह दो या अल्लाह जो हमसे गुनाह हो गए उस पर या अल्लाह हमारी तौबा, और आंदा गुनाहों से बचा या अल्लाह हमारी तौबा, नेकोकारों वाली ज़िंदगी दे, बदकारों वाली ज़िंदगी सजा छुड़ा, कह दो या अल्लाह मेरी तौबा, थोड़ा सा अल्लाह का जिक्र कर ले, पढ़ लो ला इलाहा इल्लल्लाह, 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 मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम, इल्लल्लाह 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 ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम, अल्लाह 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 अल्लाह।
अल्लाह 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 ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम हु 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 इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। जुबान से अल्लाह को याद किया, दिल से भी मुराकबा करके दिल से अल्लाह को याद करें। जुबान से अल्लाह अल्लाह किया, आपके दिल की धड़कन के साथ अल्लाह अल्लाह कर लें। आंखें बंद हों, दिल की तवज्जो अल्लाह की तरफ और अपनी सारी तवज्जो दिल की तरफ। इस दिल को अल्लाह के हवाले, अल्लाह की रहमत वाले हाथों में दे दें और तसव्वुर करें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े अनवर पर आपके कल्बे अथर पर जो रहमत बरस रही है उसका एक छींटा हुज़ूर अलैहि सलाम के सीना मुबारक से उठा, मेरे बुजुर्गों के सीनों से होता हो मेरे दिल पर उतरा है और मेरा दिल इसकी कैफियत को महसूस करके कह रहा है अल्लाह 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 अल्लाह। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। भाई जो हज़रात रोज़ा रखना चाहें, क्योंकि 27 शब का तो बड़ा अहतमाम होता है, अब अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा अहतमाम है। जो हज़रात रोज़ा रखना चाहें, घर में उज़र हो, कोई बीमार हो या सुबह उठ ना सकते हो, तो आप अल्लाह के घर में जिस तरह इनफरादी तौर पर सलात तस्बीह पढ़ना चाहें, जिक्र अज़कार करें, कुरान पाक की तिलावत करें, इंशाअल्लाह तकरीबन 3 बजे के करीब, 4:30 बजे जाके पौने को चला 4:50 दस्तरखान कितने बजे लगे, 53 मिनट थे, 3:30 बजे दस्तरखान लगाएंगे इंशाअल्लाह ताला। और तकरीबन 2:30 बजे आप हज़रात अगर इकट्ठा होना चाहें तो हम हाजिर हैं आपकी खिदमत के लिए, थोड़ा सा फिर बैठ के अल्लाह अल्लाह कर लेंगे इंशाअल्लाह, ताकि रात का आखिरी पहर है, तहज्जुद भी पढ़ लेंगे इनफरादी तौर पर, क़यामुल लैल भी इनफरादी तौर पर, सलात तस्बीह पढ़ लें, तिलावत कर लें, आज अल्लाह जल्ला शानों के आगे बैठ जाएँ और धरना दे दें कि इलाहुल आलम हम बैठे हैं, ज़बरदस्ती तो नहीं कर सकते, ये इल्तजाई ये आजजाना धरना है, अल्लाह तुम्हें माफ़ फरमा दे इंशाअल्लाह। सहरी का माकूल इंतज़ाम है, ये कुल मोमिनीन मोमिनात मुस्लिमीन मुस्लिमात जो दुनिया से चले गए उनकी तरफ से भी है, जो जिंदा है उनकी तरफ से भी इंशाअल्लाह एहतमाम है। और हम आपसे हर दफ़ा अर्ज़ करते हैं मिंबर पर कि अब आपके जो खाने का दावत का एहतमाम होता है उसमें कोई मदरसे का पैसा कोई जो है कोई कर देता है, हज़रात बहुत सारे दवा भी दे देते हैं, लेकिन हम मदरसे मस्जिद को इसमें ज़हमत नहीं देते और किसी का सदका भी इसके अंदर ज़हमत नहीं देते, क्योंकि आप पाक साफ लोग हो, पाक माल आपको खिलाया जाता है। तो इंशाअल्लाह रमज़ान की बहारों के साथ फिर हाजिर होंगे, आज की रात में अल्लाह से फिर इकट्ठे मुलाकात कर लें, तकरीबन 2:30 से 2:15 के दरमियान इंशाअल्लाह अल्लाह के हुजूर बैठेंगे, दुआ भी करेंगे, अल्लाह का नाम भी लेंगे, कुरान की तिलावत भी होगी, फिर इंशाअल्लाह आप हज़रात के लिए सहरी का इंतज़ाम, अभी दुआ के बाद भी आप हज़रात का मुँह मीठा कराने का इंतज़ाम किया गया, जिन्होंने किया जिसने किया अल्लाह सबको जज़ाए खैर अता फरमाए। पिछले साल जो हमारी सफ़ों में जागते थे, हमारी घरों के अंदर बैठ के जो इन प्रोग्रामों में शामिल होते थे, आप उनके लिए दुआ करें, जो मस्जिद के खैर खा थे और हमेशा मस्जिद के साथ वाबस्ता रहे, ये सारे आपके वालदैन जो यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह इस मस्जिद की बागो बहारों में और तामीरात के अंदर ये सारे शामिल हुए, अल्लाह पाक सब की मगफरत फरमाए और जितने बीमार हैं अल्लाह सबको सेहत अता फरमाए। जी जो लाइव देख रहे हैं पूरी दुनिया इस वक्त देख रही है, यकीन करें अल्लाह की कसम दुनिया तरसती है और आप नमाजियों पर सारी दुनिया रश्क करती है। ये दोपहर अभी ऑस्ट्रेलिया से फ़ोन आया हुआ था कि मौली साहब को कि निकाह पढ़ा दे मेरा, उनका पास टाइम ही कोई नहीं, पता नहीं तुम्हारे क्या टाइम, तरसती है कि अब्दुल्ला नान तेरे बयान में आज, पता नहीं अल्लाह ने क्यों किसकी दुआओं से अल्लाह ने इज्जत दे दी, थे तो बड़ी कोजे कमले गंदे नारी गंदे थे,
लेकिन अल्लाह ने पता नहीं किसके सदके से अच्छा कर दिया। और आप हजरात, आप अच्छे हैं तो मैं अच्छा हूँ, आपके अच्छेपन से अल्लाह ने मुझे अच्छा किया। अल्लाह तुम्हें ऐसे हमेशा रखे और ऐसे मस्जिद उस्मानिया को अल्लाह आबाद करता रखे, और आपकी मोहब्बत और खलूस को इसी तरह रखे कि सारा जो गुलशन सजा है ये आपके प्यार, आपकी कीमती माल और आपकी मेहनत से, आपकी हलाल कमाई से सजा है। अल्लाह आपको और अपने ख़जानों से जजाय खैर दे, अल्लाह आपको और नवाजे। जामे उस्मानिया का गेट हर एक के लिए खुला है, हर पीर महल बाहर से आने वाले, और हमारा दिल हर मसलक वाले के लिए खुला है। हाँ, हुजूर की ख़त्म नबूवत का दुश्मन, उसके लिए हमारा दरवाज़ा बंद है। सहाबा का जो गुस्ताख है, उसके लिए हमारा दरवाज़ा बंद है। बाकी हर एक के लिए ब्रॉड माइंडेड आ जाओ, हमारे सीने से लगो, आओ मिल के काम करें। अल्लाह उसके रसूल का नाम पूरी दुनिया के अंदर आम करें। अल्लाह हमारा हामी और नासिर हो। तबलीग का काम भी हमारा है, तदरीस तसनीफ का काम भी हमारा है, मदारिस का काम भी हमारा है। जिस दर्जे में अल्लाह ने हमें तौफीक दी, उस दर्जे में रह के इंशाअल्लाह दीन का काम करेंगे, माली तौर पर, जानी तौर पर, दुआओं के साथ करेंगे ना इंशाअल्लाह ताला। अब अल्लाह के दरबार में दुआ कर लें, जो सुन रहे हैं उनके लिए भी, जो यहाँ बैठे हैं, जो कब्रों में चले गए और यूँ करके मुँह करके जामे आसमानी की तरफ देख रहे हैं कि आज मेरा बेटा बैठा है, आज मेरा भाई बैठा है, आज मेरा रिश्तेदार बैठा है, और वो वहाँ से मेरे लिए कुछ भेजेगा। अल्लाह की कसम, आपके और मरने वालों के दरमियान यूँ फरिश्ते लाइन बना के खड़े कि ये मुंह से निकलेगा और वहाँ गया, वहाँ से यूँ आएगा फरिश्ते, यूँ कब्र के अंदर जिस तरह होल सेल वो गाड़ी वाला माल उतारते ना, इस तरह फरिश्ते, हमारी दुआ हो जाएगी, उनकी कब्र अल्लाह नूर से भर देगा। उन्हें भी याद रखें, अपने वालदैन को, अपने बहन भाइयों को। हमारे वालदैन का हमारे पे एहसान है, हम कभी नहीं चुका सकते। हमें इस काबिल कर गए कि आज हमारे इलाके में एक नाम है, ये हमारे माँ बाप की तरबियत का नतीजा है। अल्लाह उनकी जजाय खैर दे, अल्लाह उनकी कब्रों को नूर से भर दे। खुदा भला करे मौला मोहम्मद सिदीक साहब रब्बानी रहमतुल्लाह अलैह का, कहाँ से उठा और कहाँ आया, और हजरात ने उन्हें सीने से लगाया। एक गांव से उठा और वो एक गांव के मदरसे के अंदर पढ़ने वाला, दुनिया को क्या पता था कि लाखों लोगों के लिए इस ज़मीन को सजदागाह बना के चला जाएगा। अल्लाह पाक उनकी मगफरत फरमाए। अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना वाला आली वसाब सैदिना व मौलाना मोहम्मद मुबारक वसलम। अल्लाहुम्म अंतस सलाम व मिनकस सलाम, तबारक रब्बना व तआलीत या ज़ल जलाल वल इकराम, समीना व अताना गुफरानक रब्बना व इलैकल मसीर। या अल्लाह, या रहमान, या रहीम, या अरहमर राहिमीन। अल्लाह, हम अपने दिल का दुखड़ा सुनाया, ये सिर्फ अब्दुल हन्नान का दर्द नहीं, सब का दर्द है। इलाही कुछ इजहार कर देते हैं, कोई अंदर ही घुट घुट के मर जाते हैं। परवरदिगार आलम, आप तो अलीम भी है और हलीम भी है। अल्लाह, आप अलीम है, आप जानते हैं। ए अल्लाह, आज सबके मसले हल फरमा दे। जब किसी के पास जाते हैं उसकी तारीफ़ों के पुल बांधते हैं। अल्लाह, आप तो तारीफ़ों के, या अल्लाह आप तारीफ, आपकी ज़ात तारीफ़ के लायक है और आप किसी की तारीफ़ के मोहताज नहीं। आप मोहताज नहीं, फिर भी हम तेरी तारीफ़ करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अन'अमता अलैहिम ग़ैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। या अल्लाह, या रहमान, या रहीम, या अरहमर राहिमीन, या सलाम अल बिर अर रऊफ रहीम, या हन्नान, या मन्नान, हन्नान एहसान करने वाला, मालिक वो कि नाराज़ हुओं को भी जाने नहीं देता। ए अल्लाह, आप हन्नान भी हैं और मन्नान भी हैं, एहसान भी करते हैं। अल्लाह, जो तेरे से रूठ के जाता है तो उसकी बाँ पकड़ के फिर दोबारा ले आता है, अल्लाह तेरा एहसान है। आज ये बंदे अल्लाह तेरी बात, तेरी रहमत को सुन के अल्लाह, या अल्लाह, ये या अल्लाह, ये आपे से बाहर हुए बैठे हैं और कह रहे किस तरह तेरी रहमत वाली चादर को थाम लें। अल्लाह, तेरी रहमत का किनारा कोई नहीं, आज रहमत वाली चादर का कोना हमारे हाथ से जाने न देना, अपनी रहमत वाली चादर में पकड़ा दे। ए अल्लाह, ए अल्लाह, हमारे हाल पर रहम कर दे। हमारे माँ बाप, उनके बड़े हमारे पर एहसान है। या अल्लाह, अब हमारे मुंतजिर हैं, कब्रों में पड़े हुए हैं। ए अल्लाह, आप उन पर एहसान फरमा दीजिए, हमारी टूटी फूटी काविज को उनके हक में कबूल फरमा लीजिए। सरकार मदीना, सरदार इंसानियत जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ अनवर में हमारा ये रोना, हमारा दुखड़ा पहुँचा दीजिए। आदम अलैहि सलाम और औलाद आदम तक हमारा दुखड़ा पहुँचा दीजिए। उनकी कब्रों को नूर से भर दीजिए, उनकी कब्रों को जन्नत का बाग बना दीजिए। ए अल्लाह, पता नहीं कितनों को अजाब, कितनों को सजा जजा मिल रही है। अल्लाह, जिनको जजा मिली उनकी बढ़ा दे, और जिनको अजाब मिल रहा है उनका खत्म फरमा दे। अल्लाह, ये पूरा कब्रिस्तान अल्लाह जामे उस्मानिया के नमाजियों से, अल्लाह दाएं बाएं की मस्जिदों के नमाजियों से भरा पड़ा है। अल्लाह सबकी मगफरत फरमा दे। या अल्लाह, यहाँ की रौनक आज अली अहमद साहब, अल्लाह पाक उनकी मगफरत फरमा दे। अल्लाह, वो एक अनपढ़ सा सादा सा आदमी था, लेकिन उसका सीना तेरे इश्क में भरा हुआ था, तेरे मौलवी की मोहब्बत का वो आशिक था,
पता नहीं अल्लाह, उम्मीद है अल्लाह 96 साल की उम्र 98 में तेरे पास आया। हाजी सैफ रहमान साहब, या अल्लाह हंसता, जब भी देखो हंसता था। या अल्लाह बोर्ची अशरफ हुआ करता था, बाबा बरोही हुआ करते थे। कौन कौन सभी खा गई आसमां, कैसे कैसे कहाँ चले गए। ए अल्लाह, भाई करम शाह के वालदैन, इसी तरीके से भाई दिलशाद साहब के वालद मोहतरम, भाई अब्दुल हक साहब ऐसा, या अल्लाह मस्जिद के रौनकें, हाफिज़ साहब की अहलिया मोहतरमा, अल्लाह अव्वल से लेकर आखिर मैं किस किस के नाम लूँ, इनके वाल अल्लाह जो जो दुनिया से चले गए सबकी मगफरत फरमा दे। अल्लाह सबकी मगफरत फरमा दे। भाई नज़र साहब के घर से अल्लाह मगफरत फरमा दे, दर्जात बुलंद कर दे, जन्नतुल्फिरदौस में आला मकाम अता फरमा दे। ए अल्लाह, जो जो दुनिया से हमारे माँ बहन भाई रिश्तेदार भी बच्चों में से तेरे पास आ गए, अल्लाह वो ना तेरे अजाब के काबिल हैं, तेरे हिसाब के काबिल हैं। अल्लाह उनके बेड़े पार लगा दे। आज हमारा रोना उनके हक में कबूल कर ले और हमारे हक में कबूल फरमा ले। अल्लाह इसमें कोई भी ऐसा नहीं जो किसी ना किसी दर्जे से बीमार ना हो, कोई रूहानी बीमार है, कोई जिस्मानी बीमार है। अल्लाह आज सबकी बीमारियों से छुड़ा दे और शिफाओं वाली चादरों में लपेट ले। अल्लाह आज दुआओं की सूरत में और रहमत की सूरत में अल्लाह शिफा का जाम नसीब फरमा दे। अल्लाह हमारे हाल पर रहम कर दे, बिगड़ी बना दे। या अल्लाह बिगड़ी बना दे, परेशानियां खत्म कर दे, मसले हल फरमा दे। अल्लाह रोजाना मैं हर जुमे किताब छा से लेके बैठ जाता हूँ, उस पर लिखा होता है मौला सिद्दीक रवानी, बार अली मोहम्मद, बार सगीर साहब, मियाँ अमीर साहब, हाजी फरीद बख्श साहब, ये 4-5 नाम है। ए अल्लाह, ए अल्लाह, ए अल्लाह, इनकी बख्शिश फरमा दे। अल्लाह इनकी बख्शिश फरमा दे, अल्लाह इनकी बख्शिश फरमा दे, इनके सदक़े से सबकी बख्शिश फरमा दे। हमारे असाज़ा स्कूल के और मदरसे के अल्लाह उनकी बख्शिश फरमा दे। हमारे जिगरी यार बड़े बड़े मस्जिद के अंदर अल्लाह चहचहाते नमाज पढ़ने आया करते थे, अल्लाह अब वो चले गए हमेशा के लिए खामोश हो गए। अल्लाह उनकी मगफरत फरमा दे। उनकी कबर को अल्लाह हमारी सिफारिश पर आय नूर से भर दे। अल्लाह उनकी कबर जन्नत का बाग बना दे। अल्लाह मियाँ अहमद रज़ा साहब, या अल्लाह इसी तरह मेलसी में, या अल्लाह जल्ला रही उनके वालदैन की मगफरत फरमा दे। या अल्लाह एक बच्ची ज़ैनब है कराची में, तरस रही है, आलमा है, नबी के दीन का काम कर रही है, तेरे दीन का नबी की मेहनत वाले अमल पर चल रही है। अल्लाह उसे आज अपने खजानों से को बेटा बेटी दे देना। अल्लाह तेरे खजाने में कोई कमी नहीं। बहुत सारी बच्चियां तलाक वाली चादर लेके घर बैठ गई और वजह ये बनी कि इनको औलाद कोई ना हुई। अल्लाह जल्ला शानू ये नौबत ही सुनने में आ रही थी कि बेटियों को लड़के लड़की ना होने की वजह तलाकें मिलनी थी। ए अल्लाह दूसरी औरतों में भी तो नूर अपना नूर देना है। अल्लाह उन्हीं बच्चियों की गोद को आबाद कर दे, उनके घरों को उजड़ने से बचा ले, उनकी बेटियों को ससुराल में सुख रख। ए अल्लाह जिनकी बच्चियाँ जवान है, रोज़ाना माँ बाप देखते हैं जवानी जवान बच्ची को और उनका आधा किलो खून खुश्क हो जाता है। ए अल्लाह उन बच्चियों के रिश्ते अच्छी जगह कर दे, ससुराल उन्हें अच्छे दे दे। ए अल्लाह बेटे देता तो हम क्या कर लेते, तूने बेटियाँ दी अल्लाह उनका तो वारिस बन जा। माँ बाप तो अच्छे से अच्छा करते हैं लेकिन अल्लाह उन्हें क्या पता कि अच्छे से अच्छे में उनसे गलत फैसला हो जाता है। अल्लाह जब हमसे गलत फैसले होंगे उन फैसलों को तो सीधा कर दे। हमारी बच्चियों को औलाद दे दे, हमारी बच्चियों को घरों में सुकून दे दे, हमारी बच्चियों को इज्जत दे दे, हमारी बच्चियों को पर्दे दे दे। ए अल्लाह जिन्होंने अपने बच्चों को पढ़ाया लिखाया इस दिन के लिए कि बाप बैठेगा बेचा कमा के खिलाएगा लेकिन ये उसका सपना अधूरे का अधूरा रह गया। ए अल्लाह औलाद के आगे माँ बाप को रसवा होने से बचा ले, माँ बाप को औलाद के चित्रों से बचा ले। ए अल्लाह जूतियाँ में रुलने से बचा ले। मौला अगर औलाद के जूते पड़वाने तो अपने पास बुला लेना। अल्लाह कमर में कोने में पड़े रहेंगे, अल्लाह तुझसे कुछ नहीं मांगते। अल्लाह सुख मांगते हुए घर का सुख दे देना, अल्लाह हमें घर का सुख दे देना। अल्लाह सारे सर झुका के बैठे, अल्लाह सर झुका के बैठे और अपनी गलती का इतराफ करते हुई है, बहुत सारी हुई है, गलती पे गलती हुई है लेकिन अल्लाह माफ़ करने वाला बहुत बड़ा है, माफ़ करने वाला बहुत बड़ा है, लेकिन रहमत का दरिया बहुत बड़ा। आज माफ़ कर देना हमसे जो कसूर है, अल्लाह माफ़ कर दे। या अल्लाह जो गलती माफ़ कर देना, जो खताएं हो गई, जो इंसानियत पर जुल्म हो गए अल्लाह तो माफ़ फरमा दे। ऐसे जुल्म अल्लाह जिनकी सुनाई कोई नहीं वो भी माफ़ फरमा देना। ए अल्लाह मकान वालों को मकान दे दे, जिंदगी गुजर गई सैकड़ों पर धक्के खाते, जिंदगी गुजर गई किराए के मकानों के किराए देते देते, मौला अब हड्डियाँ जवाब देगी, अब तो अपना दे देना, अब तो अपना दे दे। तुझे मकान की जरूरत कोई नहीं, तेरा बैतुल्ला मकान है, जिनकी है उनके पास है कोई नहीं, उस मकान के सदके खुदा नवाज दे, दे दे अल्लाह मकान, सुकून दे वो मकान दे। या अल्लाह वो औलाद दे जो फरमा बरदार हो, अल्लाह रिज़्क़े हलाल दे दे। लोगों की दुकानों के कूलर भरते भरते बूढ़े हो गए, अब बैठ के अल्लाह अपनी रोज़ी के अता फरमा दे, हलाल रोज़ी दे दे, हलाल रोज़ी दे दे। अल्लाह बोली सेब के बच्चे को उसके जिगर का मसला है, अल्लाह उसे सेहत दे दे। नन्ही सी जान पर रहम कर दे, अल्लाह नन्ही सी जान पर रहम
कर दे। ए अल्लाह हमारे अजीज में अल्लाह बैरून मुल्क अल्लाह कैद में अल्लाह उन्हें रिहाई अता फरमा दे, रिश्ते में मामू लगते अल्लाह उन्हें रिहाई नसीब फरमा दे, हमारे सास ससुर को सेहत अता फरमा दे, उनकी उम्र बरकत अता फरमा, अल्लाह की घरवाली हमारी माँ अल्लाह इसका साया सारे तालिब इल्मों के सर पे है, अल्लाह उसका साया इदारे पर, अल्लाह उस माँ को सेहत अता फरमा दे, टूटी फूटी जैसी है सामने तो बैठी हुई है अल्लाह दुख न देना, अल्लाह उसे सेहत सलामती वाली ज़िंदगी दे दे, उनकी जो दुआएँ हैं रात की तारीकी में सब नमाजियों के कबूल फरमा ले, वो सरकारी अतीक की माँ नहीं हम सब की माँ है, अल्लाह उसके लिए अतीक के लिए दुआ नहीं होती सबके लिए होती है, अल्लाह इन भाइयों में इतफाक मोहब्बत, भाई शफीक में हबीब में अल्लाह इनमें इतफाक मोहब्बत पैदा फरमा, और हम सारे नमाजी या अल्लाह ही हमारा घर, या अल्लाह तेरा घर, या अल्लाह इसने इसे हमें आबाद करना है, अल्लाह हमें इस घर से मोहब्बत अता कर दे, अल्लाह इस घर से मोहब्बत अता कर दे, मौला हम किसी काबिल है ही नहीं लेकिन ऐसी प्यारी जगह तो ला के बिठा देता है जहाँ तो ना गर्मी न सर्दी का एहसास होने देता है, अल्लाह जैसे तूने अपने घरों को हमारे लिए अच्छा किया हमें भी तो अपने घर के लिए अच्छा बना देना, अल्लाह अच्छा कर देना, आज अल्लाह तू ही तो कह रहे मांग लो मेरे से मांगना है, ए अल्लाह फिर मांगने वाला ये नहीं सोचता क्या मांगता है, वो जिसके मुंह में आता है वो मांग लेता है, जो मांगना तुझे पसंद है वो भी दे दे, जो मांगना तुझे पसंद है अल्लाह वो भी दे दे, हमारे भाई रमजान साहब उनकी सास की मगफरत फरमा दे, जितने बैठे अल्लाह माँ बाप बहन भाई छोड़ बैठे नाने दादे अल्लाह उनकी मगफरत फरमा दे, अल्लाह बच्चों को माँ बाप ने अपनी जिंदगी बेच बेच के पढ़ाया है, अल्लाह इन बच्चों से माँ बाप की गुस्ताखी ना करवाना, सुख देना, अल्लाह इस काबिल हमारे बच्चों को कर दे कि हमारे जनाजे पढ़ाए, इस काबिल कर दे हमारे मरने के बाद हमारी कब्र पना कर हाथ उठाए, अल्लाह इस काबिल कर दे हमारे बच्चे हमारे लिए सदके खैरात करें, अल्लाह हमारे बच्चों को हमारे लिए जन्नत का सामान बना देना, हमारी बच्चियों की गैरत को अल्लाह हमारे लिए जन्नतुल फिरदौस का सामान बना देना, जिनकी बच्चियाँ जवान है अल्लाह उनकी जवानी को सलामत रख, हासिदीन बेहयाई जानवरों से अल्लाह हमारी बच्चियों को बचा ले, बदनी गाँवों से बचा ले, हमारी बच्चियों को अल्लाह इज्जत दे दे और इज्जत वाले रिश्ते दे दे, हमें इज्जत वाले दामाद हमारी बच्चियों को इज्जत वाले लड़के अता फरमा दे, अल्लाह हमारी बच्चियों को औलाद का सुख देना, अल्लाह बकाड़ का सुख देना, सास ससुर की तरफ से सुख देना, घर का सुकून देना, अल्लाह अपने बड़ी बच्चियां फूलों की तरह पाली होती है, ससुराल के एक महीने के बाद वो बच्चियां अल्लाहू अकबर मुरझा के आ जाती है और माँ बाप तड़प के मर जाते हैं, बच्चियाँ घर में दुखी हो माँ बाप बिस्तर पर पड़ जाते हैं, मेरे अल्लाह औलाद के मामले परेशान न करना, ए अल्लाह हम इस काबिल नहीं सर दर्द बर्दाश्त नहीं कर सकते, अल्लाह गुर्दों के सीने के जिगर गुर्दों के मरज से बचाना, दिल का अल्लाह आप अपने नबी की उम्मतों को डॉक्टर के पास धक्के दिलवाएंगे, ए अल्लाह अपने धक्के कोई नहीं खाने, ए अल्लाह जितनी जिंदगी है सुख वाली दे दे, बीमारियों से पाक, अदालतों से पाक, कचहरियों से पाक, मुकदमात से पाक दे दे, मौला जो तू दे रहा है हम इना हिसाब दे सकते हैं, अल्लाह जो यहाँ नबी हिसाब न लेना और वहाँ भी हिसाब न लेना, दो रोटियों का हिसाब लेते हो अल्लाह तुझे अच्छा लगेगा, जमीन आसमान तेरा सूरज चाँद सितारे तू दो रोटियों का हमसे हिसाब लेगा, तू ये जोड़े का हमसे हिसाब लेगा, अल्लाह तो हमसे हिसाब न लेना, हम तो दो रोटियों का हिसाब नहीं दे सकते, या अल्लाह इन सांसों का हिसाब न लेना, सुख अता फरमा, अल्लाह में खत्म नबूत की चौकीदारी के लिए कबूल फरमा ले, साहबा की गुलामी के लिए सिद्दी क्या सोचता होगा, अल्लाह अकबर जिनके लिए हम लुट गए कट गए, जिनके लिए हमारे बच्चे कट गए, आज वो उनके हाथों में हमारी इज्जत महफूज नहीं, अल्लाह उमर क्या सोचता होगा कि मेरी गैरत से तो आसमान के फरिश्ते गैरत खा गए, जिन जो मेरा नाम लेते हैं उनके घर में उमर महफूज कोई नहीं, उनके घर उसमें उस्मान अली महफूज कोई नहीं, अल्लाह आले रसूल महफूज कोई नहीं, खत्म नबूत महफूज कोई, अल्लाह हमें माफ़ कर दे, हम तेरे नबी के जुर्मवार हैं, हम तेरे नबी के साहबा के कसूरवार हैं, अल्लाह तुझे गवाह बना के माफ़ी मांगते हैं, हम उनकी इज्जत का हक अदा नहीं कर सके, हम अपने नबी की दुआओं अताओं वफाओं का हक अदा नहीं कर सके, अल्लाह क़यामत के दिन इनके सामने में शर्मिंदा ना फरमाना, जब इनका सामना तो हमारे सर न झुकाना, ए अल्लाह इज्जत अता फरमा दे, मौला आज जो दो जो तेरे से मांग रहे हैं अल्लाह उठने से पहले अता फरमा दे, ये मदरसे के तुलबा चार चार सौ मील दूर से आए हुए हैं, अल्लाह तेरे कुरान के लिए आए हैं, घर बार छोड़ के आए, अल्लाह तेरे से पैसा तो नहीं मांग रहे, तेरे से कुरान की दौलत मांग रहे, अल्लाह इनके सीनों को कुरान से मुनव्वर कर देना, ए अल्लाह पैसे हम इस तरह खर्च करें पढ़ के ये दिखाए, हमारे पैसे को कबूल फरमा ले, हमारे पैसों से आलिम बने, हमारे पैसों से हाफिज बने, हमारी कमाई से मदारिस बने, मसाजिद बने, अल्लाह इन पैसों को कबूल फरमा ले, इसी साल इस पैसे से अल्लाह इस पैसे के जरिए उमरा करा दे, अल्लाह में हज करा दे, अल्लाह कभी वो दिन आएगा कि पूरी जमात हरम में बैठी होगी, अल्लाह अकबर, कभी वो दिन आएगा ये पूरी जमात और आएगा इंशाल्लाह जब हुजूर के रोजे के सामने बैठे होंगे और सब्ज़ गुंबद के साए में बैठ के हुजूर को अपने दुखड़े सुना रहे होंगे, अल्लाह तो कबूल कर लेना, किसी के पास पैसा है किसी के पास नहीं, सबको ही ले जा मेरा अल्लाह, सबको ले जा, सबको ले जा।
या अल्लाह मदीने की मौत दे देना और जहाँ मौत आए इज्जत की मौत देना, गुमराही से बचा लेना। या अल्लाह हमारे सक्खर वाले मदरसे के साथ काफ़ी तावुल करते हैं और बहुत सारा तावुल गुरबा मसाकिन के लिए, भाई यूसफ साहब हो गए, भाई महबूब साहब हो गए, अल्लाह किस किस का नाम लो, भाई अब्दुलरजाक साहब हो गए, भाई फारूक साहब हो गए, ए अल्लाह भाई फैसल साहब, भाई असलम साहब, अल्लाह सबको जजाय खैर अता फरमा। हमारे लाहौर वाले भाई नवी साहब, इनके माँ बाप की अल्लाह करीब तो मगफरत फरमा। सरगोदे के हमारे हाजी साहब है, अल्लाह जल्ला चार उनकी वालदा की मगफरत फरमा। परवरदिगार आलम जिस जिसने भी दुआ के लिए कहा, हमारे रिश्तेदार अब्दुलरऊफ साहब बीमार, उनके अली बीमार, अल्लाह उन्हें सेहत अता फरमा। हमारे बेनोई में से दुनिया से रुखसत हो गए, बेनोई के भाई बीमार, अल्लाह उन्हें सेहत अता फरमा। हमारी अबशीरा को अल्लाह सेहत अता फरमा। ऐ अल्लाह ऐ अल्लाह, हमारी घरवाली को सेहत अता फरमा। हमारे बच्चों का नाम अल्लाह, मेरा बच्चा बीमार, ए अल्लाह अब्दुलसे बड़े अल्लाह नाजों से, अब डॉक्टर पता नहीं उसकी क्या बीमारी, अल्लाह उसे सही कर दे, अल्लाह अपने खजानों से सही कर दे, अल्लाह उसके खून में पता नहीं कौन सा वायरस है, अल्लाह तो उसके खून को साफ कर दे, अल्लाह तो सही। मैंने तो बड़ी उससे उम्मीदें वाबस्ता रखी कि हाल में दीन बनेंगे, ए अल्लाह मेरी आंखों का नूर न चाहिए, अल्लाह मेरे अल्लाह माँ बाप सब धक्के बर्दाश्त कर लेते हैं, औलाद का दुख नहीं बर्दाश्त, हमारे बच्चों को अल्लाह सेहत दे दे, अल्लाह हमारे बच्चों कारी साहब के बेटे उसामा को सेहत दे दे, अल्लाह बला से महफूज, इनके घर वालों को सेहत, इनकी घरवालियों को सेहत, इनके बच्चों को अल्लाह से सलामती बने। अल्लाह अपनी हिफ्ज़ो अमान में इस इदारे की खिदमत करने वाला बना, इस इदारे को आबाद फरमा दे, इस मस्जिद की नस्बत मस्जिद नबी के साथ जोड़ दे, अल्लाह इस मदरस की नस्बत सुफा के चबूतरे के साथ जोड़ दे। हमारे इलाके के जितने बुजुर्गान दीन, जितने आलम दीन, अल्लाह अपनी अपनी मस्जिद मदारिस में काम कर, अल्लाह उन्हें जजाय खैर अता फरमा दे, अल्लाह उन्हें जजाय खैर अता फरमा। अल्लाह जो हमारे से नाराज़ है, अल्लाह जब उनसे राज़ी, अल्लाह तो भी उनसे राज़ी हो जाए। परवरदिगार आलम हमारा किसी के दिल के अंदर कोई नहीं, अल्लाह तो सबसे राज़ी हो जाए। परवरदिगार आलम ए अल्लाह, आस पड़ोस मस्जिद के पड़ोसी, पड़ोसियों का तो बहुत हक होता है, अल्लाह जो चल के तेरे दरवाजे पर कहाँ कहाँ से आते हैं, अल्लाह उनके चलने को कदमों को कबूल फरमा ले, अल्लाह कबूल फरमा ले। असाज़ इकराम मस्जिद के खादिमीन मोहम्मद बिल आलम, अल्लाह तुझे पता है दिन रात लगे रहते हैं, कभी हाथ में झाड़ू कभी हाथ में पहुँचा, अल्लाह इनकी खिदमत को कबूल फरमा ले, वो बदले दे जो मस्जिद के खादिमीन को देता है। हमारे कारी नदीम साहब, शरीफ साहब, इनके बच्चे अल्लाह सुख वाली ज़िंदगी दे दे, इनकी खिदमत कबूल फरमा। रमज़ान आ रहा है, अल्लाह कुरान सुनाने वाले उम्मत मुस्लिमा की हिफाजत फरमा, अफवाज पाकिस्तान की हिफाजत फरमा। ए अल्लाह मुल्क दुश्मन रासिल से जान छुड़ा दे, जितने सिक्योरिटी इदारे, जितनी एजेंसियाँ, ए अल्लाह इनको कबूल फरमा ले, इस्लाम और दीन की खिदमत मुल्क पाकिस्तान की खिदमत के लिए कबूल फरमा ले। हमारी यहाँ की इंतजामिया हर तरफ हर जगह हर प्रोग्राम पर पहरा देती है, अल्लाह सिक्योरिटी फराम करते हैं, जजाय खैर अता फरमा। जिन्होंने अल्लाह दुआओं के लिए कहा, अल्लाह जो दोपहर कह के गए, जो अब कह के पहले से दुआओं के लिए कहा, अल्लाह उनकी हाजतों को पूरा फरमा। हमारी माँ जी है कराची के अंदर, हाजी तारिक साहब, हाजी आरिफ साहब, और इस तरीके से हमारी बहन फौजिया, हमारी बहन शकीला साहब, अल्लाह सबको, अल्लाह सबको सुख दे दे, अल्लाह सबको सुख दे दे। इस तरीके से हमारे हाजी तारिक जहाँ साहब लाहौर में, अल्लाह जो जहाँ बैठा है, या अल्लाह सबको जजाए, जंग के अंदर हमारे बहन शायरिया और जितने हजरात हैं, अल्लाह सबको खिदमत पर कबूल फरमा ले, अल्लाह सबको खिदमत को कबूल फरमा ले। मैं किस किस का नाम ले सकूँ, नेट के ये सारे बैठे सुनते हैं, ओ भाइयों मैं अल्लाह से माफ़ी मांगता हूँ, अगर मैं तुम्हारा नाम नहीं लिया माफ़ फरमा देना। अल्लाह मेरे भांजों को सेहत अता फरमा दे, उनकी मकान की जरूरत पूरी फरमा दे, शादियों की जरूरत अल्लाह पूरी फरमा दे। खैबर से लेकर बलोचिस्तान तक, पश्तून तक, बलोचिस्तान, मालसेरा, हरीपुर, पेशावर, जहाँ जहाँ अल्लाह बैठी दुनिया सुन रही है, अल्लाह जजाए खैर अता फरमा, अल्लाह जजाए खैर अता फरमा, अल्लाह जजाए खैर अता फरमा, अल्लाह सबको जजाए खैर अता फरमा। आज का रोना कबूल फरमा ले, अल्लाह जहाँ जहाँ आंसू लगा जन्नत की आग हराम फरमा दे, अल्लाह इन आंखों में जन्नत की सलाखों से महफूज फरमा ले। अल्लाह तो गवाह है, आंख तेरी मोहब्बत में रोई है और अभी तक रोने का पानी अल्लाह उसी साख में, अल्लाह कबूल फरमा ले। कबर हशर और जहन्नम के अजाबों से निजात दे दे, अल्लाह जो मिठाई का जो इंतजाम हुआ, जो सहरी का, ए मेरे अल्लाह जी कबूल फरमा ले। अल्लाह खाकर भी अल्लाह तेरे मेहमान बने, रोज़ा रख कर भी अल्लाह अपना मेहमान बना ले। रमज़ान की बहारों के साथ अल्लाह दोबारा हमारी मुलाकात करवा, हमारी दुआओं को कबूल फरमा। अल्लाह मैं फिर भी कह रहा हूँ, जिसका नाम ले सका अल्लाह मुझे माफ़ फरमा दे। अल्लाह सबको इज्जत सलामती से सलामती ज़िंदगी अता फरमा। सल्लल्लाहु अला हबीबी मुहम्मद व आलिहि सहाबिहि अजमईन। आमीन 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 बिरहमतिक या अरहमर। हमारा भाई आसिफ नदीम है, इसकी हमशीरा बीमार है, अल्लाह तुझे सेहत अता फरमा। आमीन बिजाहि नबील करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक दरवाजे के पास हो जाए, एक दरवाजे के पास चले जाओ, चलो चलो लाउड में। इंशाल्लाह सहरी का भी इंतज़ाम है, जो रोज़ा रखना चाहें।